Economic growth therapy. He's also the editor. He is also the editorial board member, guest editor, and reviewer of several Q1 and Q2 journals. He was the recipient of gold medal for academic achievements by Gujarat Ayurved University and national level awards like INSA Young Historian of Science Award 2015, awarded by Indian National Science Academy, Government of India, and Young Scientist Award by Education Expo. He recently received IMS BHU Research Publications Award year 2022. So now I request Dr. Rohit Sharma sir to come on the dais and deliver his lecture on the topic writing a scientific paper, basic concept and organization. Please give him a big round of applause. Okay. Good afternoon to everyone. My first topic is writing a scientific paper, the core concept and the composition, the organization. You are rated by what you produce, not by what you try to attempt or what you think in your minds. So the basic rule is to convert your thoughts into writing. Because writing helps to clarify or solidify our scientific thoughts, opinions, or notions, or ideas. So that's why writing is important. As rightly said by Savarikar sir also, ki hum kuch bhi soch rahe hain, we should be a voracious reader. Hum agar bahut achhe pathak hain, hum padhte hain, to hum bahut achhe writer bhi ho sakte hain. So it should be in our habit. Publish or perish. Publish or perish is a phrase which is used to express an idea that as an academician or researcher, we are expected to write, we are expected to publish. Because if we fail to do so, it may impact our career, it will affect our career. So for this, we have to do some good research, right? But good research takes some time. So does it mean that you cannot publish a paper until you complete your research? So the answer is no. There are several article types which you can write and publish apart from your basic research paper, like commentaries, comments, opinions, or review articles. So there are several other types also. So this is a funny slide over there. Getting a quality paper published in reputed scientific journals is sometimes tricky and tough. So what are the basics that we should know prior planning a good paper? What is scientific writing? What is the style and structure of scientific writing? Often we hear about the IMRAD format. So what is this format? In this presentation, we will try to discuss all these points. So why do we write papers? Why we publish? Ideally, it should be to share the knowledge, to improve the science. But practically, we do it to get some funding, some project fundings from some national authorities or abroad, to get promoted, to get recognition, or sometimes for achievements. So what is a good science? A good science is based on a novel idea. The idea should be first of its kind. It should be out of the box, mechanistic. Cheezein kaise hoti hain, how things work. What is the underlying mechanism? क्या process थी, ये काम कैसे हुआ? ये चीजें good science को constitute करती हैं. उसके बाद it should be descriptive, describes how things are. But here the hypothesis is not tested. Scientific paper क्या होता है? It is a written published report of original research results. It should be the first publication of the original data. The results should be reproducible. सावरिकर सर ने भी बताया था रिप्रोड्यूसेबल रिसर्च के रिजल्ट्स के बारे में. इसका अर्थ ये है कि मैं अगर जोधपुर में बैठा हूँ, मैंने कुमार यासव बनाया है, और सिमिलर एक साइंटिस्ट बैठा है फिलाडेल्फिया पेंसिल्वेनिया यूएसए, तो अगर जो मेथोडोलॉजी मैंने अडॉप्ट करी है, उसका पूरा एसओपी जो मैंने पब्लिश किया है, उसी को अडॉप्ट करके वो साइंटिस्ट वहाँ बैठा हुआ सेम सीडीसी का, सेम चीफ डिजायर्ड करेक्टर का अगर कुमार यासव बना लेता है, तो रिजल्ट्स कहीं ना कहीं रिप्रोड्यूस हो गए बाय अडॉप्टिंग द सेम मेथोडोलॉजी. तो आपके रिजल्ट्स रिप्रोड्यूसेबल होने चाहिए, एंड इट शुड बी रेडिली अवेलेबल इन अ जर्नल. एप्लीकेशन होनी चाहिए, वो सोसाइटी के सामने वो पब्लिश रिपोर्ट के फॉर्म में अवेलेबल होना चाहिए वो आपका डेटा. तो
इसलिए आप जो भी कर रहे हैं उसको जरूर से पब्लिश करें. Peer reviewed academic journals publish a variety of article types. The most common is research articles. Research articles means they report the original data. It could be your in vivo research, in vitro research, in silico studies like molecular docking or simulation. It could be your clinical trials. तो ये सारे के सारे जो original studies हैं, analytical studies हैं, ये सारे आपके research articles में आएंगे. उसके बाद review article. Review articles summarize the literature on a specific topic. किसी एक विषय वस्तु को लेके, अगर हम प्रकृति को लें तो प्रकृति को लेके उसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स और उसके साइंटिफिक एस्पेक्ट्स, उन सबको अगर जोड़ तोड़ करके हम मिला के कुछ अपने क्रिटिकल ओपिनियंस दे के अगर एक रिव्यू हम लिख सकते हैं. रिव्यू आर्टिकल के भी सब टाइप्स हैं, मैं आगे एक बार डिस्कस करूँगा. केस रिपोर्ट्स मीन्स स्मॉल नंबर ऑफ इंटरेस्टिंग क्लिनिकल केसेस. तो सी द वर्ड इंटरेस्टिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. वो चीज़ जैसे एक एक्स ड्रग है जो रसोशिदी से निर्मित है, वो ये वाई एक्शन करती है ये हमें पता है. अगर उसने कुछ अलग सा, कुछ विचित्र सा एक्टिविटी कर ली, इट कैन बी रिपोर्टेड एज अ केस रिपोर्ट. इट कुड बी एडीआर, एडवर्स ड्रग रिएक्शन भी हो सकता है, एक साइड इफेक्ट भी हो सकता है. साइड इफेक्ट हम यूजली नेगेटिव लेते हैं, पर इट इज ए न्यूट्रल टर्म. साइड इफेक्ट कैन बी पॉजिटिव. तो ऐसी कुछ भी अगर अनपेक्षित कोई ऐसी चीज हम अचीव कर लें तो वो हम जो हमारे क्लिनिकल केसेस में हैं स्पेशली, वो हम केस रिपोर्ट में पब्लिश करते हैं. एडिटोरियल्स. एडिटोरियल्स आर द साइंटिफिक ओपिनियंस ऑफ एडिटर्स. या दीज आर द साइंटिफिक ओपिनियंस ऑफ इनवाइटेड सीनियर ऑथर्स. तो कोई भी जर्नल का चीफ एडिटर या एसोसिएट एडिटर किसी बड़े आदमी को इनवाइट करके ये एडिटोरियल आर्टिकल लिखवा सकता है. तो उनमें एक पर्सनल व्यू रहते हैं, इसमें कोई एक्सपेरिमेंट या ऐसी कोई चीज़ नहीं होती, पर एक विजन दिखाते हैं एडिटोरियल्स. बुक रिव्यूज. बुक रिव्यूज आर वेरी इंपॉर्टेंट. बुक रिव्यूज जैसे कुछ हमारी बहुत ही यूनिक और स्पेसिफिक बुक्स रहती हैं, जैसे आयुर्वेदिक कॉस्मोसिटिकल्स को लेके हर मेखला पॉपुलर रही है, या परहित संहिता, बहुत सारी ऐसी संहिताएं, या लाइक कोडिशरी मार्गम इज ए मलयालम टेक्स्ट सो इट इज नॉट येट ट्रांसलेटेड टू इंग्लिश. तो ऐसे बहुत सारे ग्रंथ हैं हमारे. अगर कुछ ऐसी बुक के ऊपर आप क्रिटिकली उसको समराइज कर सकें, उसके क्या क्या स्ट्रेंथ हैं, उसके क्या क्या वीकनेसेस हैं, अगर आप उसको एक रिटन मैटर के फॉर्म में ले आएं, ये हमारा बुक रिव्यू है. बुक रिव्यू की अपनी कोई स्टैंडर्ड कोई स्ट्रक्चर नहीं रहता, यूजली नहीं रहता. पर मैं अगर JAIM की बात करूँ, जर्नल ऑफ आयुर्वेद इंटीग्रेटिव मेडिसिन, तो दे यूजली एक्सपेक्ट कि उसका एक ब्रीफ बैकग्राउंड हो और उसने क्या एक नया कंट्रीब्यूशन करा साइंस को, मतलब उसके कुछ सब पॉइंट्स हैं, उसके अकॉर्डिंग ये बुक रिव्यू बनाया जाता है. एसेज आर नॉट सो पॉपुलर इन आयुर्वेद कॉन्टेक्स्ट. लेटर टू एडिटर. लेटर टू एडिटर कोई भी ऑथर लिख सकता है, ज़रूरी नहीं है कि ये इन्वाइटेड हो. ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, पर मुझे लगता है कि आयुर्वेद में बहुत ज़्यादा लेटर्स नहीं लिखे जाते हैं. रिसेंटली मैंने कुछ लेटर्स लिखे थे इन रिस्पॉन्स टू सम कंट्रोवर्सीज, इन रिस्पॉन्स टू सम प्रॉब्लम्स. लाइक टाइम्स ऑफ इंडिया में गिलोय को लेके कुछ कंट्रोवर्सी उठी थी, दैट इट इज़ हेपेटोटॉक्सिक, ये नुकसान करती है, लीवर को नुकसान करती है. या कामिनी विद रावण रस, अगर आप गूगल करेंगे इसके बारे में, तो ऑस्ट्रेलिया में एज ए OTC इट इज़ बैंड, फिर भी लोग खरीदते हैं. ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारे पंजाबी लोग हैं वहाँ पे, उन्होंने क्या किया, बहुत सारा कामिनी विद रावण रस का यूज़ करना शुरू किया, और उनको लगा अरे इसमें तो अफीम पड़ी है, चलो खाते जाओ. तो कहीं ना कहीं उनको जस्ट टू हैव सम किक या जो भी है उनके दिमाग में, धीरे धीरे ये ड्रग अब्यूज़ होने लगा. तो कामिनी विद रावण रस को लेके ऑस्ट्रेलियन जर्नल ऑफ मेडिकल साइंस में आई गेस इट इज़ अराउंड 2018 में एक पेपर पब्लिश हुआ, एंटी कामिनी विद रावण रस, कि ये ड्रग डिपेंडेंस जो है पैदा करता है. तो उसके रिस्पॉन्स में मैंने एक रिस्पॉन्स लेटर मैंने लिखा था, क्योंकि अदरक स्वरस की जब 21 भावना दे दी जाएंगी, उसमें क्या ऐसी चीज़ रह जाएगी जो नशा कर सके, क्योंकि जो उसके टॉक्सिसिटी को रिड्यूस करने के लिए जो अदरक में ऐसी ऐसी चीज़ें हैं, वो उसके मैंने कुछ एविडेंस दिए थे उनको. तो इट इज़ नॉट हैबिट फॉर्मिंग, ये मेरा पर्पस है उसको लिखने का. सिमिलरली जो गिलोय का केस था, वहाँ पर भी हमने रिबटल दिया. सो काइंड ऑफ रिबटल, कोई पब्लिश पेपर रहता है, आप उसकी कुछ गलतियों को भी सामने उजागर कर सकते हैं लेटर टू एडिटर में. या कुछ ऐसी नई चीज़ है जो दुनिया के सामने नहीं आई, आप उसको भी लेटर की, क्योंकि आप एडिटर नहीं हैं, आप एडिटोरियल तो नहीं लिख सकते, पर आप लेटर टू एडिटर फॉर्म में अपने न्यू ओपिनियंस को आप सामने रख सकते हैं. इफ़ इट इज़ ऑफ इंटरेस्ट फॉर द एडिटर, ज़रूर वो इसको पब्लिश करेंगे. हाँ, इसका कोई ज़्यादा स्ट्रिंजेंट पीयर रिव्यू नहीं होता है, ये एडिटर खुद इसको रिव्यू करता है. इसके अलावा और भी इतर बहुत सारे आर्टिकल टाइप्स रहते हैं, जैसे आपके कमेंट्स
कमेंट्रीज स्पेशली नेचर में आप कम्युनिकेट करेंगे, एक बहुत ही हमारे क्लोज नेचर साउथ आपका लैंसेट, स्पेशली लैंसेट साउथ ईस्ट एशिया एक जर्नल है। अभी अगर आप लिखेंगे, मुझे लगता है कि 31 दिसंबर 2023 तक शायद सबमिशन फ्री है उसके लिए, तो आप लिखेंगे वहाँ पे कमेंट सेक्शन भी है, कमेंट्री सेक्शन भी है, तो एक पेज 400 वर्ड्स 600 वर्ड्स, हर किसी आर्टिकल टाइप की अपने अपने वर्ड लिमिट है, वो एज पर गाइडलाइंस हम देखते हैं। फॉर ईच आर्टिकल टाइप देर इज अ स्पेसिफिक फॉर्मेट एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू यूज द अप्रोप्रिएट वन। तो ये फॉर्मेट को हम देखते हैं, रिव्यू आर्टिकल, लिटरेचर रिव्यू आप सभी जानते हैं, सिस्टमैटिक रिव्यू, ये एक स्पेसिफिक मैथोडोलॉजी को अडॉप्ट करके बनाया जाता है सिस्टमैटिक रिव्यू। इसमें एक अपना काइंड ऑफ इंक्लूजन एक्सक्लूजन क्राइटेरिया रहता है, अपनी एक मैथोडोलॉजी रहती है, एक प्रिज्मा चार्ट रहता है। आपने देखा होगा बहुत सारे रिव्यू आर्टिकल्स में एक मैथड सेक्शन में एक प्रिज्मा चार्ट जैसा दिखा जाता है, उसमें आपने कितने आर्टिकल कलेक्ट किया, आपने क्या इंक्लूजन रखा, क्या एक्सक्लूजन रखा, क्या ग्रे लिटरेचर था आपने उसको अवॉइड किया, तो ये सारा का सारा मेथड्स को लेके जो समराइज करके जो इन्फॉर्मेशन दी जाएगी उसको क्रिटिकली एनालाइज किया जाएगा, दैट इज सिस्टमैटिक रिव्यू। मेटा एनालिसिस थोड़ा सा डिफर करता है, इज अ पार्ट ऑफ सिस्टमैटिक रिव्यू, बट इसमें स्टैटिस्टिकल मेथड्स को यूज किया जाता है, दिस इज मेटा एनालिसिस। एक कोक्रेन रिव्यू भी होता है, कोक्रेन एविडेंस बहुत हायर लेवल का एविडेंस माना जाता है, इट्स अ काइंड ऑफ सिस्टमैटिक रिव्यू ऑल्सो, बट ये हेल्थ केयर लिटरेचर को लेकर फोकस करके कोक्रेन रिव्यू लिखे जाते हैं। ऐसा नहीं है कि इंजीनियरिंग या किसी और एस्पेक्ट को लेकर आप वो कोक्रेन में नहीं, ऐसा नहीं है। सो इट इज पब्लिश्ड इन कोक्रेन डेटाबेस ऑफ सिस्टमैटिक रिव्यूज। आई बिलीव यू ऑल मस्ट बी फेमिलियर विद दीज वर्ड्स, टाइटल क्या है, ऑथर्स एब्स्ट्रैक्ट, और ये सारे किसी भी मैनुस्क्रिप्ट की एक बेसिक संरचना का ये पार्ट हैं, ये सारे के सारे पॉइंट्स। एक होता है मैनुस्क्रिप्ट, एक होता है आर्टिकल, पहले तो उसका थोड़ा सा आपको डिफरेंस पता होगा, थोड़ा समझ लें। मैनुस्क्रिप्ट वो ड्राफ्ट है जो अभी तक पब्लिश नहीं हुआ है, आर्टिकल वो है जो पब्लिश हो चुका है, तो पहले इसको थोड़ा सा दिमाग में रखेंगे हम। तो कोई भी आर्टिकल जो है, मतलब कोई भी मैनुस्क्रिप्ट जो है, उसका तीन मुख्य भाग रहते हैं, एक फ्रंट मैटर, कोर ऑफ द पेपर विच इज नोन एज इमरट, एंड एंड मैटर। ना तो फ्रंट मैटर, ये मैंने अपने ही एक पेपर का स्क्रीनशॉट लगाया है साथ में, इसमें सबसे पहले टाइटल आता है। मैं आगे कहूंगा कि टाइटल ऐसे नहीं होने चाहिए जिसमें क्वेश्चन मार्क हो, इसमें फिर भी लगा है, तो पहले ही मैं इसका आंसर दे देता हूं, बिकॉज दिस इज ए इनवाइटेड आर्टिकल। इनवाइटेड आर्टिकल्स जो हैं वो थोड़ा एक्सेप्शन रहते हैं, तो चीफ एडिटर ने जैसा बोला उस तरीके से किया गया। उसके बाद ऑथर्स का डिटेल रहता है हमारा। हम कभी कभी जे आई एम के लिए कुछ कुछ, जैसे पेपर मैंने कुछ हैंडल करे हैं एज एडिटर भी, और कुछ पेपर मैंने रिव्यू भी किए हैं, कुछ ऑथर्स पेपर भेजते हैं तो उसमें डॉक्टर लिख देते हैं, डॉक्टर शुड बी अवॉइडेड। बेशक आप PhD भी हैं और आप बहुत सीनियर भी हैं, ऐसा आपको टाइटल नहीं देना है साथ में। और जो आपके एफिलेशन रहते हैं, एफिलेशन एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है उसका, फर्स्ट जैसे मेरा एफिलेशन है डिपार्टमेंट ऑफ रसशास्त्र एंड भेषज कल्पना कौमा फैकल्टी ऑफ आयुर्वेद कौमा इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस कौमा वाराणसी 221005 भारत। आप इंडिया लिख सकते हैं क्योंकि भारत आपके ड्रॉप डाउन उसमें नहीं आएगा सबमिशन के दौरान, तो ये आपका कंप्लीट एफिलेशन रहेगा। यहाँ पे वहाँ असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं आएगा, तो कभी कभी हम वो भी लिख देते हैं। इसके बाद आपके कीवर्ड्स रहते हैं जो ये आगे हम देख लेते हैं। सो टाइटल शुड बी कम्प्लीट, इट शुड बी स्पेसिफिक। सबसे कम शब्दों में आपको टाइटल को देख के आपके पेपर का कंटेंट क्या है ये समझ आ जाना चाहिए, तो टाइटल ऐसा होना चाहिए, ठीक है। जैसे परिभाषा होती है ना, परिभाषा सारी चीज़ों को कवर कर ले वो परिभाषा है, तो टाइटल भी ऐसा है, पर टाइटल जितना छोटा रहेगा ना उतना वो कैची रहेगा, उतना वो जल्दी गूगल के सर्च इंजन पे भी बहुत जल्दी लोग ढूंढ पाएंगे और उससे आपकी इंफॉर्मेशन को फेच कर पाएंगे। तो ये थोड़ा सा पॉपुलर आर्टिकल हो सकता है, मतलब फ्यूएस्ट पॉसिबल वर्ड होने से। इट शुड इंक्लूड द की वर्ड्स लाइक सर्वे। हम टेक्निकल वर्ड्स को ही इस्तेमाल करेंगे हमेशा, क्योंकि कोई भी बंदा सर्च करेगा कोई मैटर को, मैं काम कर रहा हूँ सोरियोसिस पे, तो मैं बड़े टेक्निकल वर्ड्स को सर्च इंजन पे डालता हूँ, मैं एक लेमन कॉमन इंग्लिश भाषा को नहीं डालूंगा। तो आपके सर्वे है, डबल ब्लाइंड रेंडमाइज या कासी कंट्रोल स्टडी है, तो ये सारे के सारे अपने टेक्निकल वर्ड्स को इस्तेमाल करना है। स्पीशी का नाम देंगे इफ द केस इज नॉन ह्यूमन, लाइक NHPs, नॉन ह्यूमन प्राइमेट्स, मुझे नहीं लगता इंडिया में कहाँ पे काम होता है पर यूरोप में काफ़ी होता है, तो ऐसे आपको एनिमल में किया ऐसे नहीं लिख देंगे वहाँ पे, स्विस एल्बिनो माइस NHPs, तो ऐसे आप वर्ड्स को देंगे। द टाइटल शुड कन्वे द सेंट्रल आइडिया।
should be creative. But there is a thin line. Creative hona chahiye aapka article, par fancy nahi hona chahiye. कि कुछ भी फनी बनाने के चक्कर में, बहुत अच्छा अट्रैक्ट करने के चक्कर में नहीं, ये बहुत वैसा होना चाहिए. आपको कुछ कुछ टाइटल्स फैंसी दिखते होंगे, पर वो हो सकता है कि वो बड़े लोगों के हों या वो जर्नल बहुत छोटा हो, तो ऐसा एक हो सकता है. सामने दो एग्जांपल हैं, जैसे इवेल्युएटिंग द रसायन इफेक्ट ऑफ आमलकी. ये टाइटल क्यों सही नहीं है, ऊपर वाला टाइटल क्यों सही है, क्योंकि हमारे जो रीडर्स हैं सारे के सारे आयुर्वेद के नहीं हैं. अगर हम ऐसे होल देखें दुनिया में, तो आयुर्वेद पढ़ने लिखने वाले लोग बहुत ही कम हैं. सिर्फ इंडिया में ही बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की जाती है ये सिस्टम, बाकी जगह है पर इतना ज़्यादा है नहीं अभी प्रचार प्रसार इसका. तो रसायन शब्द को समझने वाले लोग कम रहेंगे, तो ये बहुत मुश्किल रहेगा रीडर्स को अट्रैक्ट करने के लिए. तो हम यहाँ पे रसायन वर्ड को अवॉइड करेंगे, एब्स्ट्रैक्ट में दे दो, इंट्रोडक्शन में दे दो, पर टाइटल में अवॉइड कर लो. पर ऐसा नहीं है कि ये रूल ही है, आप रसायन के साथ इंग्लिश वर्ड को भी ब्रैकेट में दे सकते हैं. और अमलकी, अमलकी वर्ड इंडिया में पॉपुलर है, पर इंडियन गूसबेरी ओवरसीज पॉपुलर है. तो आपको अम्बलिका ऑफिसिनालिस दे देंगे या तो वहाँ पे, तो कुछ ऐसे टर्म्स को आप इस्तेमाल करें. और आपने जो स्टडी करी है उसके टेक्निकल वर्ड्स को यूज़ करें, जैसे इम्यूनोमॉड्यूलेटरी, न्यूरोप्रोटेक्टिव, तो ऊपर वाला टाइटल ज़्यादा एक्सेप्टेबल रहेगा. आयुर्वेद जर्नल्स में जो आपके आई वॉन्ट से प्रिडेटरी, पर जो स्कोपस नहीं है, पबमेंट नहीं है, उन जर्नल्स में शायद नीचे वाला टाइटल चल जाएगा, पर बाहर ये एक्सेप्ट नहीं हो पाएगा. नीचे द कॉन्सेप्ट ऑफ ज्वर इन सुषुप्त संहिता, तो कोई अंग्रेज बैठा है उसको नहीं पता ज्वर क्या चीज़ है, विषम ज्वर भी नहीं पता है उसको, तो आपको मलेरिया जैसी कुछ टर्म्स को ही इस्तेमाल. सुषुप्त सबको पता है, सुषुप्त फादर है और ये सब सबको पता है, तो यू शुड कन्वे द सेंट्रल आइडिया. कुछ कुछ जैसे होता है ना कि दोष दोष हो गया आपका, मधुमेह है, हम उसका वी शुड ऑलवेज मेंशन द बायोमेडिकल अप्रॉक्सीमेशन ऑफ दोज टर्म्स. मधुमेह इज नॉट डायबिटीज, हम कुछ उसकी मैनिफेस्टेशंस को कोरिलेट कर सकते हैं, तो आप ब्रैकेट में लिख देंगे ऐसे एक साइन देके, बायोमेडिकल अप्रॉक्सीमेशन ऑफ डायबिटीज मधुमेह ऐसा. तो आप ये नहीं लिखेंगे कि विचर्ची का सोरियोसिस, मतलब थोड़ा सा आप सिमिलैरिटी वाला साइन एक लगा देंगे साथ में कि इट कैन बी कोरिलेटेड विद दैट पर्टिकुलर डिजीज, नहीं तो हो सकता है रिव्यूअर उसी में आपको फंसा दे कि आपने तो उसको वो डिजीज माना था उसमें तो ये चीज़ है. तो टाइटल में हाँ, आपके जो सेटिंग्स मतलब लोकेशन, मैंने BHU में कुछ काम किया तो नॉर्दर्न इंडिया, टाइटल में आप ऐसा वर्ड दे सकते हैं कि मैंने पोस्ट कोविड केसेस पे काम किया, ऐसा आपका उस प्लेस का नाम स्पेसिफिक आ सकता है, उस रीजन का, साउदर्न पार्ट ऑफ इंडिया. पेशेंट्स, कैसे पेशेंट पे काम किया है आपने, हेल्दी वॉलंटियर पे काम किया है, टाइप 2 डायबिटिक पे काम किया है, या फिर आपके हेल्थ मतलब किस टाइप का केस था, वो केस का आपको पर्टिकुलर टाइप आपको मेंशन करना है. इंटरवेंशन हॉलिस्टिक थेरेपी थी, ओरल मेडिकेशन दिया, तो किस टाइप की इंटरवेंशन है वो आपको देना है. कंपैरेटिव ग्रुप, आप टाइटल में ये सब चीज़ें मेंशन कर सकते हैं. एंड पॉइंट आपका क्लियर होना चाहिए, आपने क्या अचीव किया, ओके इम्यूनोमॉड्यूलेटरी एक्शन अचीव किया, ओके न्यूरो प्रोटेक्शन अचीव किया, तो वो आपका वर्ड आना चाहिए. स्टडी डिज़ाइन वो आपका मेंशन होना चाहिए उसमें, लाइक रेंडमाइज डबल ब्लाइंड कंट्रोल है, या स्टेप्टोजोटोसन रैट पे काम किया, अलेक्जन रैट पे काम किया, तो वो चीज़ें क्लैरिटी होनी चाहिए. अवॉइड इन टाइटल, वही पॉइंट है कि इंटरोगेटिव टाइटल नहीं होने चाहिए. जैसे एक उदाहरण है सामने, मेजरमेंट ऑफ कॉलोनिक पॉलिप्स बाय रेडियोलॉजिस्ट एंड एंडोस्कोपिस्ट हु इज मोर एक्यूरेट, ये टाइटल है एक आर्टिकल का, बट इट इज़ यूजली रिजर्व्ड फॉर द इनवाइट्स ओपिनियंस और एडिटर्स. इंस्टीट्यूट का नेम और नंबर ऑफ केसेज को आप अवॉइड करेंगे टाइटल में. देखिए इतना इन डेप्थ में आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये जैसे मैं BMC में एडिटर हूँ या एल्सवेयर में कुछ जगह पे, हमारी एडिटोरियल मीटिंग्स में हम बैठते हैं, इन चीज़ों को डिस्कस करते हैं, मैंने उन्हीं चीज़ों को रिफ्लेक्ट करने की यहाँ कोशिश की है. जैसे मैं अगर BMC में कोई पेपर हैंडल कर रहा हूँ, मैं सबसे पहले एब्स्ट्रैक्ट देखूंगा और टाइटल देखूंगा, और उसमें 5 गलतियाँ मिल जाती हैं मैं आउटराइटली स्ट्रेट अवे रिजेक्ट करूंगा उसको, मैं पेपर पढ़ूंगा भी नहीं. ये एडिटर्स की हैबिट ही होती है, इसलिए हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना है. जैसे 275 केसेस और ये सब आप मेंशन ना करें इस तरीके से, इंस्टीट्यूट का नाम और एक केसेस को हमेशा आप करें कि PG हॉस्पिटल ऑफ नॉर्दर्न इंडिया, ऐसा करके आप कर सकते हैं. डिक्लेरेटिव टाइटल्स नहीं होने चाहिए, मतलब टाइटल ऐसा ना हो कि वो खुद ही रिजल्ट बता रहा हो, तो वैसा नहीं होगा. ग्रेप्स, बट ये फिर भी ये डिपेंड करता है एडिटर के मूड के ऊपर, वो कैसा आर्टिकल ले रहा है कि नहीं, वो टाइटल को एक्सेप्ट करता है कि नहीं. जैसे ग्रेप सीड एक्सट्रैक्ट प्रिवेंट स्केलेटल मसल वेस्टिंग इन इंटरल्यूकिन 10 नॉकआउट माइस, तो ये एक रिजल्ट ही बता रहा है. तो ऐसे डिक्लेरेटिव टाइटल्स को आप अवॉइड करेंगे. एब्रीवेशंस अवॉइड करेंगे, कुछ वेल नोन एब्रीवेशन रहते हैं, WHO वो पता है सबको, तो वो चलेगा. बट उसके अलावा जो एब्रीवेशंस आप सब अवॉइड करें, जागन, शब्द जाल नहीं होने चाहिए. तो
उससे आपने बचना है. केमिकल फॉर्मूला या सीरीज आइडेंटिफाइड्स ऐसे आप ना यूज़ करें. और अ स्टडी ऑफ दिस एंड दिस इज बहुत लंबा स्ट्रेच नहीं करना है आपको टाइटल को. ऑथर्स ये बहुत इंपॉर्टेंट है. दोज पर्सन हु आर हैविंग अ मोस्ट इंपॉर्टेंट इंटेलेक्चुअल कंट्रीब्यूशन इन दैट पर्टिकुलर पेपर. इंटेलेक्चुअल कंट्रीब्यूशन किसको आप मानते हैं? मैंने मुझे नहीं फिगर बनाना आया, मैंने एक दुकानदार की हेल्प ले ली जो बहुत अच्छा जानता था कुछ कुछ डिज़ाइन करना, तो उसको आप ऑथर नहीं बना देंगे ना. आपने आपको असिस्ट किया है, सो इट इज़ नॉट ए सब्सटैंशियल कंट्रीब्यूशन. बट दैट कंट्रीब्यूशन शुड बी सब्सटैंशियल, लाइक राइट फ्रॉम द आइडिया. आइडिया आपको सुपरवाइजर आपका देगा. ओके, सुपरवाइजर का एक सब्सटैंशियल कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि आइडिया नहीं देता तो बच्चा लिखता कैसे? राइटिंग द ओरिजिनल ड्राफ्ट, वो फर्स्ट ऑथर ही यूजली लिखता है, तो इट इज़ ए आइडियल कंट्रीब्यूशन. उसके बाद किसी ने स्टडी, उसने डेटा क्यूरेशन करी, डेटा कलेक्ट किया, एक्सपेरिमेंट किया. उसके अलावा कोई ऐसा होगा जिसकी इंग्लिश बहुत ही बढ़िया होगी, पर उस सब्जेक्ट का है वो. ये चीज़ बहुत ज़रूरी है. इंग्लिश तो किसी एमए इंग्लिश की भी होगी, पर आप उस सब्जेक्ट का है, आपकी एक्सपर्टीज़ का है और सेम डिपार्टमेंट का है. जैसे इफ आई एम वर्किंग ऑन बायो इन्फॉर्मेटिक्स, मॉलिक्यूलर डॉकिंग एंड सिमुलेशन, दैट पर्टिकुलर साइंटिस्ट शुड बी फ्रॉम द सेम बैकग्राउंड जो इंग्लिश एडिटिंग कर रहा है, तब तो हम माने कि वो इंग्लिश को ढंग से समझ पाएगा. तो ये सारे कंट्रीब्यूशन होने चाहिए. कभी कभी आर्टिकल कम्युनिकेट हम कर देते हैं, कम्युनिकेशन के बाद हमें लगता है कि यार हमारा दोस्त छूट गया, उसका भी नाम हम ऐड कर दें. तो कभी कभी क्या होता है कि एडिटर के उसमें आता है कि राइट में आता है कि वो चाहे तो ऐड होगा, चाहे तो नहीं होगा. तो वो आपसे पूछता है कि आप बताओ भाई कि इसने क्या किया ऐसा, तो आपको फिर एक्सप्लेनेशन देनी है. वो एक्सप्लेनेशन के कुछ की पॉइंट्स रहते हैं, अगर आपको वो देखने होंगे तो आप फ्रंटियर्स पब्लिशर है उसकी गाइडलाइंस में आप देख लेंगे, तो वो कंट्रीब्यूशन मेंशनड है. दैट पर्सन शुड हैव सम सब्सटैंशियल कंट्रीब्यूशन इन द राइटिंग ऑफ ओरिजिनल ड्राफ्ट. दैट पर्सन शुड हैव सम सब्सटैंशियल कंट्रीब्यूशन इन द एडिटिंग एंड प्रूफ रीडिंग. तो आपको कम से कम 3-4 ऐसे पॉइंट्स को लिखना ही है. अब वो आपके ऊपर है कि आप कितना ट्रुथफुल हैं उस चीज़ को लेके. तो ये सारे के सारे आपके कंट्रीब्यूशन मेंशन करने होते हैं. पेपर के लास्ट में आपको क्रेडिट ऑथर स्टेटमेंट मेंशन करनी होती है, उसमें ये सारा का सारा डिटेल आता है हमेशा. एफिलेशंस, यस एफिलेशन वी ऑल, ये होना चाहिए. एफिलेशन एक भी हो सकता है, दो भी, तीन भी, चार भी हो सकते हैं, ठीक है. इफ आई एम ऑल्सो सर्विंग एज ए विजिटिंग प्रोफेसर इन ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी यूके, तो मैं उसका भी एफिलेशन डालूंगा. बट माई प्राइम एफिलेशन विल बी माई मेन इंस्टीट्यूट. फिर थर्ड एफिलेशन में चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में भी एज एडजंक्ट फैकल्टी हो तो वो भी आप दे सकते हैं, इट्स अप टू यू. एब्स्ट्रैक्ट, एब्स्ट्रैक्ट पूरे आपके मैन्युस्क्रिप्ट का सार है, समरी है. एब्स्ट्रैक्ट पढ़ के ही पता लग जाए कि इस बंदे ने क्या काम किया उसमें. तो एब्स्ट्रैक्ट आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है. जब हम पीजी कर रहे थे, पीएचडी कर रहे थे, उस समय भी हम एब्स्ट्रैक्ट यूजली पहले ही लिख लिया करते थे, उसके बाद पेपर भी बीच बीच में हम बनाते थे. ऐसा आदर्श तरीका क्या है, आप पेपर पूरा अपना तैयार कर लो, उसके लास्ट में आप एब्स्ट्रैक्ट लिखो. क्योंकि पेपर बनाते बनाते, रिवाइज होते होते उसमें बहुत कुछ हो जाता है, मतलब वो गधे से घोड़ा हो जाएगा आर्टिकल, मतलब बहुत चेंजेस आ जाएंगे. तो एब्स्ट्रैक्ट पहले नहीं बनाना चाहिए. एब्स्ट्रैक्ट अगर पहले भी बना लिया है तो बाद में उसको ज़रूर अच्छे से रिवाइज कर लें. वैसी कोई बात नहीं लिखनी है जो आपके आर्टिकल में ना हो. आपने स्टडी करी है, इफ़ दिस इज़ ओरिजिनल आर्टिकल, आपने कुछ नहीं किया और आप लिख रहे हैं कि आयुर्वेद महान है, मतलब थाउजेंड ऑफ ईयर्स, इन सब बातों की कोई ज़रूरत नहीं है. वो सारी जानकारी आप नहीं देंगे, उसको पढ़ के ही एक सेंट्रल आइडिया हो जाए. जैसे ये चीज़ क्यों इंपॉर्टेंट है, वो इसलिए इंपॉर्टेंट है, हमारे बहुत सारे ऑथर्स जो होते हैं एपीसी नहीं दे सकते, फीस नहीं दे सकते हैं पेपर पब्लिश करने की. अगर आपको पेपर डाउनलोड भी करना है तो 40 USD दो, 50 USD दो, तभी आप डाउनलोड कर सकते हैं. आप फुल पेपर एक्सेस नहीं कर सकते हैं, बट आप एब्स्ट्रैक्ट हमेशा एक्सेस करते हैं. तो एब्स्ट्रैक्ट में अगर आपका अच्छा खासा आपने डेटा दे रखा है, आपने पूरा सार दे रखा है, तो एब्स्ट्रैक्ट को देख के ही अगला बंदा आपको साइट कर लेगा, नहीं तो आप मिस कर जाएगा आपको. अगर आप कहानी सी देंगे, उसको नहीं पता है कि आपने आपकी फाइंडिंग्स क्या हैं, और फाइंडिंग्स के ऊपर ही साइटेशन आते हैं हमेशा. ओके, वो आपका आर्टिकल लोग तभी पढ़ेंगे जब वो इंटरेस्टिंग होगा. एब्स्ट्रैक्ट आपका, अनस्ट्रक्चर्ड भी होता है, डिस्क्रिप्टिव भी होता है जनरली, मतलब पैराग्राफ के फॉर्म में भी रहता है. वर्ड लिमिट इट कैन वेरी. जैसे मैं उदाहरण देता हूँ आपको, फाइटोमेडिसिन एल्सेवियर जर्नल 7.9 इंपैक्ट है उसका. उसका वर्ड लिमिट है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, 170 वर्ड्स. कोई जर्नल ऐसे भी हैं उसका 350 वर्ड्स है. तो ऐसा जर्नल टू जर्नल वेरी कर सकता है हमेशा. तो ये पैराग्राफ में यूजली रिव्यू का होता है. स्ट्रक्चर्ड एब्स्ट्रैक्ट, स्ट्रक्चर्ड वो रहते हैं जिनकी अपनी एक मैथडोलॉजी होती है. जैसे फॉर एग्जाम्पल से जर्नल ऑफ इथनोफार्माकोलॉजी,
तो पहला उसका आता है स्ट्रक्चर, मतलब एथनोफार्मेकोलॉजिकल रेलेवेंस। उसके बाद आएगा आपका मे बी एम, मे बी मैथड, रिजल्ट, कंक्लूजन। तो ऐसा स्ट्रक्चर्ड जो एब्स्ट्रैक्ट रहेगा वो आपका स्ट्रक्चर्ड एब्स्ट्रैक्ट है। एब्स्ट्रैक्ट में ये कंपोजिशन थोड़ा मोटा मोटा आप हमेशा याद रखने की कोशिश करें। इंट्रोडक्शन एक लाइन से ज़्यादा तो ना ही हो, ऐसा ऐसा हुआ, ये हुआ, वो हुआ, कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। ये कमी थी इसलिए ये चीज़ हम कर रहे हैं, डायरेक्टली आप अपने पॉइंट पे आएंगे। तो ये 10% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए आपका जो पूरा कंपोजिशन है एब्स्ट्रैक्ट का। ये वाला सेक्शन आपका मटेरियल मेथड, आपने क्या किया, कहाँ से लिया, कितने माइस लिए, ये सब चीज़ें आपके इसमें आ जाएंगे। रिजल्ट्स है, उसी तरीके से आपका कंक्लूजन है। कंक्लूजन में साथ में आपने एक फ्यूचर पर्सपेक्टिव ज़रूर दे देना है कि आपने जो भी आपने पाया उससे क्या फ़ायदा है सोसाइटी को और आगे क्या हो सकता है। तो ये सारी चीज़ आ सकती है। सो व्हाट मेक्स एन एब्स्ट्रैक्ट गुड, द मैक्सिमम इन्फो इन मिनिमम स्पेस। गाइडलाइंस को आपको फॉलो करना है, हर जर्नल की अपनी अपनी स्पेसिफिक गाइडलाइंस हैं। स्टैंड अलोन होना चाहिए, उसको पढ़ के ही सारी चीज़ें क्लियर हों। इंक्लूड स्पेसिफिक डेटा, हाँ डेटा ज़रूर मेंशन हो उसमें। आप सिर्फ ये नहीं लिख देंगे कि आपका हाईली सिग्निफिकेंट रिजल्ट्स, ऐसा नहीं आएंगे। तो आपको थोड़ा कुछ पी वैल्यू या कुछ ऐसा आप ज़रूर देंगे, कुछ डेटा आपका आना चाहिए, वो आपका इस तरीके से रहे। तो ये ठीक है, ये की स्टेप्स हैं जो आपके एब्स्ट्रैक्ट में बहुत ज़रा ज़रूरी हैं। एडिटिंग करते जाएँ, जितने ऑथर्स हैं सबको दिखाते जाएँ, ठीक है, क्योंकि आप एक सिंगल पर्सन कभी भी परफेक्ट नहीं हो सकता है। आप सारे ऑथर्स के साथ शेयर करें उस डॉक्यूमेंट को और ये आगे इंप्रूव होता जाएगा। तो अवॉइड इन एब्स्ट्रैक्ट, नो लेंथी बैकग्राउंड, एब्रीवेशन नहीं होने चाहिए। इलस्ट्रेशन, यस, एब्स्ट्रैक्ट में कोई फिगर नहीं होते हैं, टेबल नहीं होते हैं, रेफरेंस नहीं होते हैं, और कॉमन फैक्ट्स को आप मेंशन नहीं करेंगे। ये एक उदाहरण है, डू यू फाइंड दिस एब्स्ट्रैक्ट ऑल राइट, क्या ये सही है? बच्चों के लिए है, स्टूडेंट्स के लिए? देखिए बहुत बहुत कॉमन सी बातें, आयु मीन्स लाइफ एंड वेद, ऐसे ऐसे ही रहते हैं ना बहुत सारे हमारे एब्स्ट्रैक्ट जो कॉमन जर्नल्स में भेजे जाते हैं। इट शुड बी लाइक दिस, ओके। मुझे एज ए एडिटर यही लाइन समझ में आई, उसके अलावा मुझे कुछ समझ नहीं आया, ठीक है। तो यही मुझे चाहिए था, और वो कहेंगे आपको आप रीसबमिट करिए, दोबारा एब्स्ट्रैक्ट लिखिए या समथिंग। तो ये सब कॉमन लिटरेचर को आपने छोड़ देना है। तो आपको पहले ये लिखना है, कंटेम्प्रेरी थेरेपीज की अपनी एक लिमिटेशन है इस डिजीज को क्योर करने में, दैट्स वाई आई हैव प्लान्ड दिस स्टडी। और दिस स्टडी उसमें मैंने ये किया, ये पाया, उससे समाज के लिए ये, मतलब उसकी क्या एप्लीकेबिलिटी है, उसके ऊपर एक स्टेटमेंट आपने दे देनी है। तो इतना ही आपका एब्स्ट्रैक्ट होना चाहिए। ग्राफिकल एब्स्ट्रैक्ट, ये बहुत सारे जर्नल्स में मांगा जाने लगा। इट इज़ ए पिक्टोरियल समरी ऑफ योर आर्टिकल, ये आपके टेक्सचुअल एब्स्ट्रैक्ट का ही भाई है, वही जानकारी आपने पिक्चर के फॉर्म में दे देनी है। पर उस पिक्चर को देख के ही सारी स्टडी आपकी समझ में आ जाए कि ये मेरा रॉ मटेरियल था, उसको मैंने ऐसे एनालाइज किया, उसके बाद मैंने ये उसके एक्सपेरिमेंट्स किए, मेरी ये फाइंडिंग थी। तो ये पूरा आपको पिक्टोरियल फॉर्म में दे देना है। कुछ आप अपने ही इमेजेस को यूज़ कर सकते हैं जो आपने आर्टिकल में मेंशन करी हैं, आपकी फिगर्स में जो हैं उन इमेजेस को आप यूज़ कर सकते हैं। यू कैन यूज़ दैट दोज फिगर्स, आपको या तो क्लिप आर्ट्स जैसे यूज़ कर सकते हैं, पर कहीं से गूगल से कुछ भी उठा के नहीं चिपका दिया जा सकता है यहाँ पे, क्योंकि कॉपीराइट इशू में आ जाएगा। ये आपका ग्राफिकल एब्स्ट्रैक्ट है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए हमारे गुरुजी कह दें और आप बना के कुछ भी, हाँ ये एब्स्ट्रैक्ट है सर, कुछ कुछ फोटो जोड़नी थी। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, एक स्टोरी समझ में आनी चाहिए। तो ये एब्स्ट्रैक्ट है, ये मेरे दो आर्टिकल्स का मैंने एक एग्जांपल दिया है। ये मेरा एक एडिटोरियल है किलोमस, ये आयुर्वेदिक रसायन उसका, तो इसमें कोई एब्स्ट्रैक्ट नहीं है, इन आर्टिकल्स में नहीं होता। ये मेरा लेटर है, तो इसमें भी कोई एब्स्ट्रैक्ट नहीं है, ये डायरेक्टली लिखा जाता है। उसके बाद है आपका रिव्यू आर्टिकल, रिव्यू आर्टिकल में एब्स्ट्रैक्ट, ग्राफिकल एब्स्ट्रैक्ट दिया भी जा सकता है, नहीं भी दिया जा सकता, ये जर्नल की गाइडलाइन पे डिपेंड करेगा। और रिसर्च आर्टिकल्स में यूजुअली ये आपके स्ट्रक्चर्ड एब्स्ट्रैक्ट होते हैं। कीवर्ड्स, शुड नॉट बी फ्रॉम द टाइटल एंड एब्स्ट्रैक्ट, क्योंकि उसका कोई फायदा नहीं है। अगर आप टाइटल और एब्स्ट्रैक्ट में जो चीज़ें आपने लिखी हैं उसी को आप कीवर्ड्स में डाल दें, क्योंकि कीवर्ड्स का पर्पज़ होता है सर्च इंजन्स में आपकी चीज़ रिफ्लेक्ट हो जाए। तो आपने अगर टाइटल में दे ही दिया वो वैसे ही रिफ्लेक्ट होने ही वाला है। तो आप कुछ नया, कुछ नॉवल कीवर्ड डाल दो साथ में, तो वो इट शुड बी डिसिमिलर विद योर टाइटल, द वर्ड्स यूज्ड इन टाइटल एंड योर एब्स्ट्रैक्ट। आपका कीवर्ड्स के नाम से ही यूजर जो है डेटाबेस में आपका टॉपिक जो सर्च करेंगे, बाद में हम सर्च इंजन्स पे भी जाएंगे, हम प्रैक्टिकली आफ्टर जब ये लेक्चर्स हो रहे सब, वन वे ट्रैफिक जब खत्म हो जाएगा, तो उसके बाद मैं कुछ प्रैक्टिकल्स डेमोन्स्ट्रेशंस करूंगा यहाँ पे, तो उसमें आपको क्लैरिटी आ जाएगी। ज़्यादा डाइवर्सिटी होनी चाहिए यहाँ पे,
एक ऑटिस्टिक डिसऑर्डर इज प्रेफर्ड ओवर ऑटिज्म, आपके टाइटल में ही ऑटिज्म है तो यहाँ ऑटिस्टिक डिसऑर्डर आप कर लो, तो ऐसा कीवर्ड आपका होना चाहिए. नाउ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इमराड. सो इमराड इज एन एक्रोनिम फॉर इंट्रोडक्शन मैथड्स रिजल्ट एंड डिस्कशन. इंट्रोडक्शन, वाई डिड यू डू द स्टडी, आपने ये काम क्यों किया है, ये इंट्रोडक्शन में आपको रिफ्लेक्ट करना है. मैथड्स, आपने कैसे किया, क्या मैथडोलॉजी को आपने अडॉप्ट किया, ये आप मैंशन करेंगे. रिजल्ट्स, व्हाट डिड यू फाइंड, क्या आपने प्राप्त किया है आपकी स्टडी को करने से, क्या आपने रिजल्ट्स को पाया है. उसके बाद डिस्कशन, व्हाट डज ऑल इट मीन, क्या उसकी इंटरप्रिटेशंस हैं, क्या ओपिनियंस हम आगे ला सकते हैं अपने रिजल्ट्स के बेस पे. तो ये आपका इमराड है, ये स्ट्रक्चरिंग का एक तरीका है आर्टिकल को. सो व्हाई इमराड इज इम्पॉर्टेंट, इट इज इम्पॉर्टेंट फॉर एवरीवन. ऑथर्स के लिए भी ज़रूरी है, एक एडिटर के लिए भी ज़रूरी है, रिव्यूअर के लिए भी अच्छा है, और एक रीडर के लिए भी बहुत ज़रूरी है. ऑथर्स को हेल्प होती है टू ऑर्गेनाइज द आइडियाज एंड रिमेंबर द क्रिटिकल एलिमेंट्स. हम चीज़ों को जब इकट्ठा करते जाते हैं तो उनको संजोने के लिए ये स्ट्रक्चरिंग बहुत इंपॉर्टेंट रहती है हमारे लिए. इट मेक्स ईजियर फॉर द एडिटर एंड रिव्यूअर ऑल्सो टू इवेल्युएट मैन्युस्क्रिप्ट्स. अगर मेरा जर्नल है और मेरी अपनी कुछ स्पेसिफिक लिमिटेशंस हैं मेरे जन, मुझे पता है कि अगर क्वालिटी असेसमेंट इस पर्टिकुलर ड्रग की एक किसी ड्रग की नहीं हुई है, उसका चाहे जितना मर्जी बड़ा क्लिनिकल ट्रायल अगर पब्लिश हुआ है, क्वालिटी पैरामीटर अगर नहीं दिया तो ये पब्लिश नहीं होगा. ये मेरा एक्सक्लूजन क्राइटेरिया है मेरे जर्नल का, तो मैं डायरेक्टली उसके मैथड्स में जाऊँगा, तो मुझे लोकेट करना बहुत ईजी रहेगा. ये स्ट्रक्चरिंग का फ़ायदा रहता है एडिटर के लिए भी, रिव्यूअर के लिए बहुत आसान है रिव्यू करना, रीडर्स के लिए बहुत ज़रूरी है. जैसे जैसे एक सिमिलर एक्सपेरिमेंट, ताम्रभस्म पे काम किया है किसी ने, मैंने भी ताम्रभस्म पे काम किया है, मुझे डिस्कशन पे ही जाना है कि उसने कैसे इंटरप्रिटेशन किया, मैं डायरेक्टली उस पॉइंट को, सेक्शन को लोकेट कर सकूं. सर जब स्टॉप करना होगा काइंडली सर आप बता दीजिएगा. राकेश सर अब मेरे को कर देना, मैं कल कंटिन्यू कर लूँगा. हाँ सर, तो इंट्रोडक्शन, सो व्हाई डिड यू डू दैट पर्टिकुलर स्टडी, अ समरी ऑफ एग्जिस्टिंग नॉलेज, उस चीज़ पे क्या हुआ है, क्या काम हुआ है. जैसे हम फॉर एग्जांपल मेरा डायबिटीज़ हम ले लेते हैं, डायबिटीज़ के ऊपर हमारा रिसर्च आर्टिकल था, हमने क्या किया कि गुड़ुची सत्व लिया, गुड़ुची घन लिया, उसका एंटी डायबिटिक स्टडी हमने करी. पहला पैराग्राफ तो हमारा यही चला जाता है कि डायबिटीज़ इज ए क्रॉनिक डिसऑर्डर, इज ए मेटाबॉलिक डिसऑर्डर, और इतने इतने इसका प्रिवलेंस है, इतना ये है, तो पूरा पैराग्राफ उसमें हम नष्ट कर देते हैं. तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है. आप डायरेक्टली अपने पॉइंट पे आएंगे कि जो कंटेम्प्रेरी मेडिकेशंस हैं उनकी अपनी लिमिटेशंस हैं, एंड ओइंग टू देयर साइड इफेक्ट्स, देयर इज अ राइजिंग इंटरेस्ट इन रिसर्चर टुवर्ड द नेचुरल प्रोडक्ट्स, नेचुरल मॉलिक्यूल्स. तो नेचुरल मॉलिक्यूल्स में हमारी जो हैं ये टिमोस्पोरा कोडिफोलिया और ये सब, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. दैट्स व्हाई वी हैव चूजन दिस ड्रग. और ये ड्रग पे इसकी इस डोजेज फॉर्म पे काम हो चुका है, पर इस पे काम नहीं हुआ है, इसलिए मैं इस काम को कर रहा हूँ. यही स्टोरी लाइन आपको बनानी है, ये कहानी है पूरी की पूरी, आपको ऐसा बुनना है उसको. वट वी नो एंड वट वी आर अनसर्टेन अबाउट, वट वॉज द रिसर्च क्वेश्चन, क्या रैशनल है आपकी स्टडी का, ये आपका क्लैरिफाई होना चाहिए आपके इंट्रोडक्शन से. वट वॉज द टेस्टेड हाइपोथिसिस, वट वॉज द पर्पज ऑफ रिसर्च, योर चांस टू कन्विंस द रीडर्स अबाउट द इंपॉर्टेंस ऑफ योर टॉपिक, डिस्क्राइब द प्रॉब्लम, आप क्या अचीव करने वाले हैं, क्या लिमिटेशंस थी, क्या क्या कंसेंसस हैं लोगों में, और क्या क्या कनंड्रम है, क्या क्या मतभिन्नताएं हैं. शहद जो होता है, हनी जो है, वो डायबिटीज में अच्छा है, ये आयुर्वेद वाले कहते हैं, पर नॉन आयुर्वेदिक पर्सन बोलते हैं कि यार ये मीठा खाने से तो शुगर बढ़ता है. तो आप लिखेंगे उस पॉइंट को, देर इज नॉट अ कंसेंसस बिटवीन साइंटिस्ट कि हनी लेना चाहिए डायबिटीज में कि नहीं लेना चाहिए, पर हमारे जो सुश्रुत थे उन्होंने लिखा है साफ साफ, संक्रमण करना है, क्षतियोजन गमन करना है. दैट्स वाई वी हैव चूजन दिस प्लान इन अवर स्टडी. तो आप पूरी ये जो मतभेद भी हैं उसको भी आप रिफ्लेक्ट करेंगे यहाँ पे, इररिलेवेंट रेफरेंस नहीं देंगे. हम कई बार क्या करते हैं, हमारे सीनियर्स के आर्टिकल्स को बहुत ज़्यादा साइट कर लेते हैं, हमारे पुराने बहुत सारे पेपर्स को, जस्ट टू रेज अवर साइटेशंस एंड एच इंडेक्स. वो चीज़ से हमेशा बचेंगे, इट इज़ वेरी इनअप्रोप्रिएट, क्योंकि एडिटर हमेशा नफरत करते हैं इस चीज़ से, ऐसा नहीं होना चाहिए. एक और चीज़ है, रेफरेंस जो होता है, आपको अगर सेल्फ साइटेशन करनी भी है, शुड नॉट बी मोर देन 5%. देर इज़ नो एनी रिटन रूल, पर यही रूल फॉलो किया जाता है, सारे एडिटर यही करते हैं, 5% से ज़्यादा आपके खुद के रेफरेंस नहीं होने चाहिए. Never use more words than necessary. No word first time first. बहुत सारी बहुत ज़्यादा अतिशोक्ति अलंकृत नहीं कर देना है, अरे बहुत बड़ा काम किया मैंने, नोवल पैराडाइम चेंजिंग, ऐसा ऐसा कुछ करने वाला हूँ मैं इस एक्सपेरिमेंट में, ऐसे शब्दों से भी बचना है, कोई ऐसे अलंकार नहीं देंगे आप.
सो व्हाट आर द गैप्स इन नॉलेज एंड हाउ डू आई इंटेंड टू फिल दोज गैप्स, ये आपके इंट्रोडक्शन से रिफ्लेक्ट होते हैं. इट्स अ लॉजिकल फ्लो, ये पूरी एक मोतियों की माला है जो आपके आपको बुननी है. इस जरे कंसेंसस है या कुछ डिबेट्स हैं वो आपको मेंशन करना. सो स्टिक टू द पॉइंट, ओनली इंक्लूड द इन्फॉर्मेशन दैट इज डायरेक्टली रिलेवेंट टू योर टॉपिक. वही स्टेप्स हैं जो आप फॉलो करेंगे. व्हाट इज, क्या हमें पता है, क्या हमें नहीं पता है, क्या आप हाइपोथेसाइज करते हैं और क्या आप अपनी स्टडी से प्राप्त कर सकते हैं. उसी तरीके से ये इंट्रोडक्शन है एक मेरे आर्टिकल का, ये मैंने एग्जाम्पल के तौर पर लगाया यहाँ पर. मटीरियल्स एंड मैथड्स, हाउ डिड यू डू इट, आपने एक काम कैसे किया, वेन वेयर एंड हाउ वॉज द स्टडी डन, स्टडी डिज़ाइन क्या था, ये कहाँ हुआ काम, किस सेटिंग में हुआ, मतलब किस टाइप के पीजी हॉस्पिटल था, क्या एक प्राइमरी हेल्थ सेंटर था, क्या इस टाइप के आपको वो लोकेशन सेटिंग आपको ज़रूर एक्सप्लेन करनी है. स्टडी डिज़ाइन क्या है, किस टाइप के रोडेंट्स पे काम है, क्या आपके रैबिट्स पे है, क्या तो उस तरीके से आप एक्सप्लेन करें कि कितने एनिमल्स थे, इंक्लूजन एक्सक्लूजन क्या था, हाउ डिड यू कलेक्ट योर इन्फॉर्मेशन, क्या फॉर्मूलाज आपने यूज़ किए. से यू आर वर्किंग ऑन सम नेचुरल प्रोडक्ट्स, आपने जेट्रोराइजिन इज़ अ कंपाउंड, आपने उस पर काम किया, मतलब उससे रिलेटेड कुछ आपका पार्ट है स्टडी का, तो आप उसका कुछ केमिकल स्ट्रक्चर बनाएंगे. आप ऐसा नहीं करेंगे कि गूगल से उठा के उसको पेस्ट कर दिया और ये हमारी फिगर में आ गया, नहीं, आपको खुद ड्रॉ करना है केमिकल स्ट्रक्चर भी, और आपको इसमें ये मेंशन करना है इट वाज प्रिपेयर्ड फ्रॉम कैमड्रॉ सॉफ्टवेयर वर्जन 8, आपको वो सॉफ्टवेयर का नाम मेंशन करना है साथ में, तो आप उसको ऐसे मिस आउट नहीं कर सकते हैं. उसके बाद क्या ऐसे फैक्टर्स थे जो आपके रिजल्ट्स को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, वो चीज़ ज़रूर मेंशन करेंगे आप. हमें वो नहीं सोचना है कि रिव्यूअर के सामने या एडिटर के सामने इंप्रेशन ख़राब हो जाएगा, तो आप कुछ अपने मन से कुछ भी लिख देंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि अगर वो रिव्यू प्रोसेस में आपको अगर उलझाएंगे ना, तो बहुत क्रिटिकल, बहुत हार्श कमेंट्स लिख देंगे आपके लिए. और मे बी, या मैं आपको एक ट्रेंड बता रहा हूँ, कुछ अगर चीटिंग पता लगती है, मे बी डेटा फेल्सिफिकेशन या फैब्रिकेशन अगर वो पकड़ में आ जाता है, आपका पेपर तो रिजेक्ट होगा, आप फ्री हो गए, कहीं और भेज दिया जाएगा. बट होता क्या है, वो एडिटर उस पेपर को फ्लैग कर देता है हमेशा. ये फ्लैग्स भी अलग अलग लेवल के रहते हैं, ये मुझे भी नहीं पता था, जब मैं खुद पेपर हैंडल करता हूँ तो मुझे आइडिया लग गया कि यार ये तो पहले से वर्ड ऑफ कॉशन आ जाता है सामने. एडिटर मुझे पर्सनल मेल कर देते, यार इस बंदे का पेपर आया, थोड़ा देख के कि इसने पहले कुछ मिस्चीवियस एक्टिविटी करी है. जैसे एक पेपर आया था मेरे पास, पाकिस्तान से था हैंडल करने के लिए, उन्होंने लिखा था कि ये ऑथर के पहले दो एक्सपेरिमेंट्स में इन्होंने डेटा फैब्रिकेशन करी है, तो ये आपके ऊपर है, आप पेपर को हैंडल करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते. तो मैंने बोला नहीं करना चाहता, तो मैंने आगे आउटराइटली उसको रिजेक्ट करा. सो देयर इज सम इशू. कुछ डिटेल्स का हम ध्यान देंगे, हम क्लिनिकल स्टडी करें तो सैम्पल साइज कैलकुलेशन का एक फॉर्मूला है, आपके बायस स्टैटिस्टिशियन अच्छे से जानते हैं, आप भी देख सकते हैं कैसे कैलकुलेट किया जाता है, वो आप जरूर मेंशन करेंगे आपने सैम्पल साइज कैसे देखा. रैंडम सीक्वेंस जनरेशन है, आपने सिंगल सेल सीक्वेंसिंग का अगर करते हैं यहाँ पे काम, या सेल लाइन स्टडीज है, तो आप पूरा उसका अच्छे से डिटेलिंग. ब्लाइंडिंग कैसे करी है क्लिनिकल्स में आपके. कंपाउंड रन, कुक्कुट पुट हमने दिए, इतना लिखने से अच्छा है आपने 5 कुक्कुट पुट दिए, ये आपको संख्या जरूर मेंशन करनी है. ये एग्जांपल इसलिए मैंने दिया, भावना दी, तो अगर भावना नहीं थी शास्त्रों में मेंशन्ड, तो अनुक्त भावना है ना, तो अनुक्त भावना मानेशु, आपने कितनी दी, हमने 7 दे दी, क्योंकि भैषज रत्नावली में लिखा था कि भाई नहीं भावना मेंशन है तो आप 7 दे दो, 14 है तो 14, आपको संख्या आपको मेंशन करनी है. आइडेंटिफिकेशन मेथड्स, क्लैरिटी होनी चाहिए. आपने कहाँ से कलेक्ट किया, आपने मार्केट सैंपल उठाया, आपने वाइल्ड कल्टीवेटेड एरिया में जाके खुद खरीदा आपने, या खुद लिया किसी किसान को बोल के आपने लिया, आपने उसका डेटा, आपने उसका ऑथेंटिकेशन कहाँ से करवाया, आपने आइडेंटिफिकेशन कहाँ से कराया, क्या वो द्रव्य गुण का आदमी था, क्या वो एक्सपर्ट बॉटनिस्ट था. ये मैंने 2 शब्द इसलिए कहे, द्रव्य गुण और ये, क्योंकि सिर्फ द्रव्य गुण लिख देने से वो पेपर रिजेक्ट हो गया, और क्योंकि एक द्रव्य गुण को वो लोग एक्सपर्ट बॉटनिस्ट नहीं मानते, ठीक है, तो आपको वो चीज़ ज़रूर क्लैरिटी से मेंशन करनी है कि क्या है. उसका वाउचर स्पेसिमेन नंबर रहता है, वो आपको जरूर रिफ्लेक्ट करना है, जो सैंपल आपका जिस पे आप एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं. रैशनल आपका क्लियर हो, प्लेसिबो कंट्रोल रहा. CTRI 2007 में, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, ICMR ने ये इनिशिएट किया था CTRI के बारे में, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल स्टैटिस्टिक्स, एम्स न्यू दिल्ली में. 2009 से ये मैंडेटरी कर दिया गया, तो ये CTRI रजिस्ट्रेशन इज मैंडेटरी
कि आप प्री रजिस्ट्रेशन ट्रायल, आप ट्रायल शुरू करने से पहले ये रजिस्ट्रेशन ज़रूर करें, इसके बिना आपका पेपर आगे जाएगा ही नहीं रिव्यू के लिए अगर आपने मेंशन नहीं किया। एथिकल क्लियरेंस हो, मे बी इंस्टीट्यूशनल एनिमल एथिकल कमेटी या जो भी क्लियरेंस कमेटी है आपकी, इन्फॉर्म्ड कंसेंट ज़रूर होना चाहिए पेशेंट्स का। सो थिंक दिस सेक्शन लाइक ए रेसिपी, इट शुड इंक्लूड द इनफ डिटेल सो दैट द अनदर रिसर्चर कुड रेप्लिकेट योर वर्क, सो इट शुड बी रिप्रोड्यूसिबल। रिकमेंडेड रीडिंग्स, ये मैं अपनी फाइल से आपको शेयर करता ही जाऊंगा, बाद में आप ये सब बुक्स और ये डॉक्यूमेंट्स को पढ़ते जाएं। ये ड्रगन कॉस्मेटिक एक्ट, सॉरी, कुछ कुछ गाइडलाइंस हैं आप जरूर देखें, ICMR गाइडलाइंस, ये सब गाइडलाइंस आपके इफ़ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर सम रिसर्च पोजिशन और PhD तो आपके लिए ये जरूरी रहेंगे डॉक्यूमेंट्स। आई गेस कुछ रिपोर्टिंग गाइडलाइंस होती हैं, इनको भी जान लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे स्टार्ट है आपका डायग्नोस्टिक स्टडीज, अगर आप कर रहे हैं तो उसके लिए रिपोर्टिंग गाइडलाइंस ज़रूर देखें। आप क्लिनिकल ट्रायल्स कर रहे हैं तो कंसोर्ट गाइडलाइंस रहती हैं, हर एक गाइडलाइंस की अपनी चेकलिस्ट है, उन चेकलिस्ट में भी 27 हो सकती हैं 25, आप चेकलिस्ट के अकॉर्डिंग ही अपनी स्टडी को आगे बढ़ाएंगे देखेंगे। स्ट्रॉप ऑब्जर्वेशनल स्टडी, प्रिज्मा आपके सिस्टमेटिक रिव्यूज, एक रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, इट इज़ नॉट मैंडेटरी येट, प्रोस्पेरो में रजिस्ट्रेशन अभी तक मैंडेटरी नहीं किया गया, पर इट इज़ डिज़ायर्ड कि आप करें ज़रूर। अगर आप सिस्टमेटिक रिव्यू बना रहे हैं तो एक वेबसाइट है, वहाँ पे आप जाएंगे प्रोस्पेरो में अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे, इट्स अ इंटरनेशनल प्रोस्पेक्टिव रजिस्टर ऑफ सिस्टमेटिक रिव्यूज़। इक्वेटर नेटवर्क वेबसाइट को भी आप हमेशा याद रखेंगे, इसमें बहुत सारे आपके रिपोर्टिंग गाइडलाइंस और ये सब चीज़ें आप देख पाएंगे, पढ़ पाएंगे, तो इसमें आप ज़रूर जाएँ। इसमें आपके एडिशनल दो तीन और गाइडलाइंस, स्पिरिट गाइडलाइंस फॉर स्टडी प्रोटोकॉल्स, केयर गाइडलाइंस फॉर केस रिपोर्ट्स, ये सब चीज़ें भी हैं। द मैथड्स शुड बी इनोवेटिव, क्रिएटिव आइडिया होना चाहिए, आपका काम में कुछ नोवेल्टी हो। गिलोय काम करती है आपकी डायबिटीज मिलिटस में, ठीक है, आप डायबिटीज इंसिपिडस में देख रहे हैं उसको, मतलब ठीक है, उसमें अपने अगर आप करते हैं एज ए एडजंक्ट थेरेपी टू द कंटेम्प्रेरी जो आपकी मॉडर्न मेडिसिन है उसके साथ, ओके, कुछ तो नया किया इसने। योग के साथ आप मॉडर्न मेडिसिन को दे रहे हो, योग के साथ आप आयुर्वेदिक मेडिसिन को दे रहे हैं, आप कंपेयर कर रहे हैं कि ड्रग टेपरिंग हम किस में कर पा रहे हैं, तो ये कुछ तो हटके है ना, हाँ ठीक है, चलो इसमें कर लिया। सिनर्जिस्टिक स्टडीज आप कर रहे हैं क्या, है ना, तो इन सब चीज़ों को आप ज़रूर देखेंगे। नेटवर्क फार्माकोलॉजी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इट इज़ नॉट इनोवेटिव। मैं लगभग इन्हें लगा लो कि लगभग 12-15 साल से नेटवर्क फार्माकोलॉजी के पढ़ते जा रहा हूँ आर्टिकल्स। चाइनीज मेडिसिन में बहुत ज़्यादा आर्टिकल्स लिखे जाते हैं, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है हमारी उनकी औषधियों में। जब मैं उनके आर्टिकल्स पढ़ता हूँ तब मुझे क्लैरिटी हुई, अरे वो तो हमारी तरह ही काढ़े बना बना के जामा और लैंसेट में पब्लिश कर रहे हैं, है ना, और हमारा भी वही काम है, बस हम उन शब्दों में उनको ना पिरो नहीं पा रहे हैं, वही कमी थी, बाकी उन आर्टिकल्स में कुछ भी नया ऐसा नहीं है। आपका काम बड़ा इनोवेटिव रहना चाहिए, आउट ऑफ बॉक्स होना चाहिए। कॉमन प्रॉब्लम्स क्या हैं, जैसे उदाहरण के तौर पे हम वही जो अपने डिटेल्स जो हैं हम प्रॉपर अपनी मेंशन नहीं कर पाते हैं, जैसे शिरोधारा वॉज परफॉर्म्ड वंस डेली, तो एट वट टाइम ऑफ द डे, सुबह किया, सुबह किस मुहूर्त पे किया, कितने बजे, कितने ड्यूरेशन का किया, है ना, क्या क्लिनिकल सेटअप क्या था, एक OPD लेवल पे किया क्या, है ना, एक IPD लेवल पे था, वो क्लैरिटी होनी चाहिए। कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल करा एज ए प्लेसिबो, तो हैज़ कोकोनट ऑयल बीन प्रूव टू हैव नो हीलिंग और एग्रीवेटिंग इफेक्ट, सो हैव यू कंसिडर्ड दिस कोकोनट ऑयल एज ए फार्माकोलॉजिकली न्यूट्रल एंटिटी लाइक वाटर, लाइक पोर्टेबल वाटर, तो आप कैसे उसको प्लेसिबो में ले रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि कोकोनट ऑयल का तो खुद का कुछ इफेक्ट तो होता ही है ना, है ना, बालों के लिए अच्छा है और ये सब चीज़ों के लिए अच्छा है, तो आपको एक्सप्लेन करना है वहाँ पे, है ना, कैप्सूल में दिया तो क्या, अच्छा जिलेटिन कैप्सूल था, किस टाइप का था। तो कॉमन प्रॉब्लम्स, देर आर सम प्रॉब्लम्स लाइक हम जब मॉडर्न मेडिसिन का साथ में इस्तेमाल कर रहे हैं, हमने क्या क्वालिफाइड फिजिशियन जो MBBS डॉक्टर हैं जो भी उनकी हेल्प ली थी क्या, उनका हमें डिटेल अगर रिव्यूअर मांगते हैं ज़रूर देनी पड़ेगी वहाँ पे। वर द एंटीबायोटिक्स गिवन अलॉन्ग विद द ट्रायल ड्रग इन केस ऑफ इन्फेक्टिव अल्सर्स, नो कंट्रोल ग्रुप्स इन क्लिनिकल ट्रायल्स इन्वॉल्विंग वेरी कॉमन कंडीशन लाइक कॉमन कोल्ड, तो आपने यू कैन हैव स्टैंडर्ड कंट्रोल देयर। व्हाट कंसंट्रेशन ऑफ द सॉल्वेंट वाज यूज्ड फॉर एक्सट्रैक्शन, आपने कोल्ड मैसरेशन किया यहाँ पे, सॉक्सलेट का इस्तेमाल किया, तो आप सिर्फ एक्सट्रैक्शन किया लिखने से नहीं होगा, आपने हाइड्रोअल्कोहलिक एक्सट्रैक्ट बनाया, एक तरीका नहीं है, बहुत तरीके हैं, तो आपने वो पूरी आपको डिटेल देनी है। आपने क्वेश्चनायर जो है प्रकृति असेसमेंट का, कैसे क्वेश्चनायर, ये मैंने लाइन इसलिए लिखी थी इसमें, क्वेश्चनायर वगैरह हमारे जो रहते हैं वो वैलिडेटेड होने चाहिए, हमें पता होना चाहिए, क्योंकि रिव्यूअर पूछेगा वहाँ से कि वैलिडेटेड था क्या, हम बोलेंगे यस, हाउ डिड यू वैलिडेट देम, नेक्स्ट सवाल ये आएगा, तो
तो वैलिडेशन आपको प्रॉपर, वैलिडेशन एक इतना बड़ा टास्क है, हमारे सीनियर सब जानते हैं कि उसके ऊपर खुद एक बड़ा काम हो जाता है वैलिडेशन, आपको जो सब्जेक्ट फील्ड के जो एक्सपर्ट हैं उनसे वैलिडेट करवाना होगा, तो उस तरीके से आप वो डिटेल ज़रूर मेंशन करेंगे, तो किन्होंने ये आइडेंटिफाई किया ड्रग और क्या एक्सपेरिमेंट था, ठीक है, नो मेंशनिंग प्रॉब्लम, ओके, ये सब चीज़ें हो चुकी हैं, ठीक है, तो ओके, जैसे बराह पुट लगाते हैं तो क्या टेम्परेचर रेंज यूज़ किया हमने और क्या वो, ऐसे ये सब एसओपी का पार्ट है, तो ये सब चीज़ें, फोटोग्राफ्स आपकी ओरिजिनल होनी चाहिए, आप ही के एक्सपेरिमेंट की हो, ऐसा नहीं कि मेरा साथी है, सीनियर है, उसकी फ़ोटो को मैं चिपका देता हूँ साथ में, चलेगा, बचेंगे इस चीज़ से, इन्फ्रिंजमेंट है ये, इट इज़ नॉट एथिकली राइट, ठीक है, कल को कोई भी इशू अराइज हो सकता है, मे बी 10 साल बाद वो सीनियर आके आपको स्यू कर ले कि भाई इस बंदे ने तो एक पेपर पब्लिश किया है, उसमें ये फिगर है, पर ये फिगर देखिए मैं प्रूफ लगा रहा हूँ अपने ईमेल का, ये मैंने अपने सुपरवाइजर को भेजा था ये डॉक्यूमेंट, उसमें ये फिगर थी, तो इन्होंने ये यूज़ किया है विदाउट टेकिंग एनी प्रायर परमिशन, सो इट इज़ ए कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट, सो सू दैट पेपर, सू दैट पर्सन, उनको ब्लैकलिस्ट कर दिया जाएगा उस जर्नल से, पेपर वो रिट्रैक्ट हो जाएगा आफ्टर 10 ईयर्स, तो ये कॉमन नहीं है पर होता है, ये आजकल बहुत ज़्यादा होने लगा, GMP अच्छे से फॉलो हुआ, स्टैटिस्टिक्स अच्छे से इस्तेमाल करी हैं, पी वैल्यू आपने अच्छे से मेंशन की है, मीन SD SE आप स्टैंडर्ड डेविएशन, आपको हेल्प लेनी है एक बहुत ही सही बायस स्टैटिस्टिशियन की, आपको हेल्प लेनी है, यथासंभव हो सके तो उसको कोऑथर साथ में बना दो, क्योंकि आगे जब प्रोसेस चलेगी, पीयर रिव्यू चलेगा, तब आपको बीच बीच में उसकी ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी, तो ये बहुत एक स्ट्रॉन्ग इंटेलेक्चुअल कंट्रीब्यूशन रहेगा उनका, तो उनको आप ज़रूर इन्वॉल्व करें, आप उनसे कंसल्टेशन ज़रूर करते जाएँ, ये कुछ और डॉक्यूमेंट्स हैं, बुक्स हैं जो रिकमेंडेड हैं, दिस आर एग्जांपल्स, ओके, रिजल्ट्स, व्हाट डिड यू फाइंड, रिजल्ट्स में आपको सिर्फ बताना है आपने क्या प्राप्त किया, आपका डेटा, डेटा और सिर्फ डेटा ही आना चाहिए, टेबल्स, फिगर्स, डेटा ओनली, देयर शुड बी नो एनी ओपिनियंस, नो एनी इंटरप्रिटेशंस, तो ये आपके रिजल्ट में आना चाहिए, इट शुड बी क्लियर, स्ट्रेट फॉरवर्ड, एंड द होल रिजल्ट सेक्शन शुड बी इन द साइंटिफिक लैंग्वेज, आप टेक्स्ट भी मेंशन कर सकते हैं, पर वो टेक्स्ट की जो इन्फॉर्मेशन है वो टेबल में आपके रिपीट नहीं होनी चाहिए, ये आपके रिजल्ट से एक्सपेक्टेशन है, आपकी जो प्राइमरी और सेकेंडरी आउटकम्स हैं इट शुड बी क्लियर विद योर रिजल्ट, प्रेजेंट योर रिजल्ट विदाउट इंटरप्रिटेशन, यस, डू नॉट इंटरजेक्ट योर पर्सनल ओपिनियंस और थ्योरीज, इस पॉइंट को लेकर एक आर्टिकल है ये, इसको आप बाद में रिकमेंडेड रीडिंग में जा सकते हैं, ये रिजल्ट, उसके बाद टेबल बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, टेबल्स और फिगर्स की कई सारे जर्नल्स में लिमिटेशंस रहती हैं, जैसे ड्रग सेफ्टी जर्नल है स्प्रिंजर में कई बार होता है कि 6 to 8 तक ही आपकी आइटम्स होनी चाहिए हैं टेबल और फिगर की, उसमें मेंशन होता है, और उससे ऊपर अगर कर जाता है तो आप पेपर सबमिट कर ही नहीं सकते हैं, वो पेपर तुरंत रिजेक्ट होगा, फ्रंटियर्स पब्लिशर में 15 आइटम तक अलाउ है, टेबल और फिगर सब मिला के 15 तक होना चाहिए, तो वहाँ वो चलता है, बहुत सारे ओपन एक्सेस जर्नल्स में अलाउ कर दिया जाता है, MDPI में अलाउ है, ठीक है, तो ये आपको ज़रूर देख लेना है, उस केस में क्या रहता है कि यार काम तो हमने बहुत ज़्यादा किया, तो उन टेबल्स को आप चाहो तो मर्ज कर सकते हैं, आप इंफॉर्मेशन को कंडेंस कर सकते हैं, पेपर की जो वर्ड लिमिट होती है वहाँ पे कई जगह पे टेबल्स को एक्सक्लूड किया जाता है, ये आप याद रखेंगे, टेबल्स, एब्स्ट्रैक्ट, रेफरेंसेस को एक्सक्लूड किया जाता है, ठीक है, जो आपकी वर्ड लिमिट रहती है यूजली, सो जहाँ हो सके तो हाँ, रिपीटिशन नहीं होना चाहिए, रिमूव एनी टेबल इफ द डेटा इज नॉट रेलेवेंट टू योर टॉपिक, तो ऐसे भी बढ़ा चढ़ा के मेंशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, फिगर्स आपकी बिल्कुल शार्प रहनी चाहिए, हम इतने साल तक जो फिगर्स बनाते आ रहे हैं हम पावर पॉइंट में बनाते हैं, यही कॉमन एक तरीका है और बहुत इजी भी है, नाउडेज इट इज़ एक्सेप्टेड, अच्छा है, पर बहुत सारे आजकल टूल्स हैं, आप उनका इस्तेमाल करें, जैसे आपका इंकस्केप है ना, इंकस्केप इज अ सॉफ्टवेयर, बहुत सारे और भी बहुत ज़्यादा सॉफ्टवेयर हैं जैसे आपके, पर वो पेड रहते हैं यूजली, कई बार फ्री एक्सेस भी होता है 1 मंथ का, जैसे भी उन सॉफ्टवेयर का आप इस्तेमाल करें, आपको बहुत सारे वो मिल जाएंगे, मीन्स आपको ड्रग डिलीवरी के ऊपर आपका पेपर है, आपको दिखाना है कि सेल मेम्ब्रेन है और यहाँ से हमारी ड्रग बैरियर को क्रॉस किया ना, तो मेम्ब्रेन बहुत ही खूबसूरत वहाँ पे ओरिजिनल जैसे एक वहाँ से आप पिक करेंगे उठा के, है ना, तो उसको आप मेंशन करते हैं, तो ऐसा फिगर्स बनाना बहुत आसान रहता है, वो स्पेसिफिकली इसके लिए सॉफ्टवेयर्स हैं, उस पर आप जाएंगे, शार्प फिगर होनी चाहिए, उसका जो रेजोल्यूशन है बहुत अच्छा होना चाहिए, लेटर्स प्रोपोर्शनेट होने चाहिए, एक फिगर है उसकी हेडिंग थी और सब हेडिंग थी, तो वो फॉन्ट ऐसा नहीं है कि 16 फॉन्ट है और 18 फॉन्ट है ऐसा आप चला लेंगे, ऐसा नहीं है, तो वो इक्वल होना चाहिए, प्रोपोर्शनेट आपका होना चाहिए, जहाँ तक हो सके तो आप लीजेंड्स का इस्तेमाल करेंगे उस फिगर्स को एक्सप्लेन करने के लिए,
दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट, देयर शुड बी नो एनी मैनिपुलेशन विद द फिगर्स. जैसे आपने फिगर बनाई, उसमें आधा माल तो आपका था, आधा आपने गूगल से उठा लिया, ये मैनिपुलेशन है, आपको नहीं करना है. आपसे क्योंकि सबमिशन के दौरान ना बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं सबमिशन के स्टेप्स में, उसमें होता है कि यहाँ क्लिक करो, वहाँ क्लिक करो, हम ऐसे ही ब्लाइंडली करते जाते हैं. उसमें होता है कि कॉपीराइट इशू होगा तो आप फंसोगे, हम पढ़ते नहीं है टर्म्स एंड कंडीशन को, है ना. तो उसमें पूछा जाएगा अगर आपने परमिशन दी है तो आप ईमेल का प्रूफ दिखाओ, या कुछ उनका कोई फॉर्मेट है, कोई तरीका है, उसका आप दिखाओ. तो हाउ डिड यू रिप्रोड्यूस दोस इमेजेस, है ना, तो वो सारा आपको मेंशन करना है. मे बी हम जब पब्लिश करते, आपने उस जर्नल से भी, आप चाहो तो ऑथर से भी परमिशन ले सकते हैं, या उस पर्टिकुलर जर्नल से भी आप परमिशन ले सकते हैं उस फिगर को रीयूज करने के लिए. अच्छा, इसमें एक और चीज़ है, मेरा खुद का अगर पेपर पब्लिश था पहले, मैंने उसमें से कोई फिगर उठा ली तो ये चोरी है. ये चोरी है, क्यों ये चोरी है? क्योंकि जब आपका पेपर एक्सेप्ट हुआ था, उस पेपर के एक्सेप्टेंस के बाद एक चीज़ आपसे पूछी गई थी कि आपका जो कॉपीराइट के बारे में कुछ कुछ चीज़ें पूछी जाती हैं, उसके बाद आता है गैली प्रूफ, ठीक है. तो वहाँ पे आपने पूरा का पूरा राइट अधिकार दे दिया था उस जर्नल को. जर्नल कमाते हैं, इट्स अ बिग बिजनेस, ऑथर्स को कुछ नहीं मिलता है. देखिए, आप बुक पब्लिश करते हैं ना, आपको रॉयल्टी मिलती है, आपको पैसा मिलता है. आर्टिकल पब्लिश करने का कौन पैसा देता है? आपकी मेहनत होती है और आप ही से पैसा मांगते हैं ना वो लोग, ठीक है. आपको पेपर भी, आपको अगर आप डाउनलोड करना चाहें तो वो पैसा तो वो जर्नल कमा रहा है ना, $30. आप उतना पेमेंट करो तब पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं. तो इसका मतलब आपने उसका राइट आपके पास नहीं है, राइट जर्नल के पास है. जर्नल आपको रॉयल्टी नहीं देता है उस चीज़ की, $30 का 2% आपको दे देंगे, ऐसा कभी भी नहीं होता है. तो आपको आपके पेपर के लिए भी, आपके पेपर की इमेजेस के लिए भी आपको परमिशन ले लें तो अच्छा है. नहीं फंसे तो कौन, कोई नहीं पूछता, आपकी ज़िंदगी निकल जाएगी. अगर फंसे तो ऐसे फंसते हैं. तो लाइसेंस आपको लेना है इफ़ योर स्टडीज़ बेस्ड ऑन, ठीक है, हिस्टोपैथोलॉजी की कुछ स्टडी है तो आपको. कॉमन प्रॉब्लम्स, हम एक ही चीज़ को बताने के लिए अलग अलग शब्दावली का इस्तेमाल करते हैं. कभी रिलीफ लिख देंगे, कभी इम्प्रूवमेंट लिख देंगे. तो एक कॉमन आपको पैटर्न अडॉप्ट करना है. एक्चुअल वैल्यूज, इसमें भी कुछ कुछ दिक्कतें हैं इस इमेज में भी. एक्चुअल वैल्यूज नॉट गिवन इन द ग्राफ. तो स्टैंडर्ड क्राइटेरियन रहते हैं किसी भी स्टडी के लिए. क्लिनिकल ट्रायल है तो कंप्लीट रिमिशन का क्राइटेरिया, तो आपको कंप्लीट रिमिशन जैसा ही वर्ड लिखना है वहाँ. तो स्टैंडर्ड क्राइटेरिया में जो शब्दों का प्रयोग हुआ है उन्हीं शब्दों पे आप जाएंगे. स्केलिंग रहती है बहुत सारी व्याधियों में, आप आर्थराइटिस ले लें, डायबिटीज ले लें, तो वो स्केलिंग आपको प्रॉपरली मेंशन करना हो कि 0 से इतने स्केल में इतना इतना पाया गया. तो ये चीज़ों को देखेंगे. एब्रिवेशंस, पेशेंट्स का नाम ना मेंशन करें, पेशेंट की फोटो ना मेंशन करें, है ना. और ये सब चीज़ें आपके रिजल्ट सेक्शन में आ जाएंगी. उसके बाद डिस्कशन आता है. सो व्हाट डज ऑल इट मीन डिस्कशन में, आपने जो अब तक प्राप्त किया, अब आई है बारी आपके उस पर प्रवचन देने की. आपको क्या क्या आपके ओपिनियंस हैं, अब आपको जितने ओपिनियन देने हैं वहाँ पे देंगे आपके रिजल्ट्स के ऊपर, पर वो बहुत ज़्यादा रेलेवेंट होने चाहिए. डिस्कशन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपके थीसिस में होता है, आपके आर्टिकल में रहता है. इस आर्टिकल इज अ मिनिएचर फॉर्म ऑफ योर थीसिस. तो आपके जो रिजल्ट्स आए हैं उन्हीं को आपने एक्सप्लेन करना है, आपको उन्हीं की इंटरप्रिटेशन करनी है. आपने सेम टाइम आपका एक्सआरडी स्टडी करी है, आपने सेल लाइन स्टडी करी है, आपकी सीक्वेंसिंग स्टडीज़ हैं, तो आपको आपने वो डेटा तो प्राप्त किया पर उससे फ़ायदा क्या है उसको लेने का, तो ये सब आपने एक्सप्लेन करना है. क्या कंट्रास्टिंग व्यूज़ हैं? मेरा सूत शेखर रस पे काम है. सूत शेखर रस से मैंने ये रिजल्ट्स बहुत ही हाईली सिग्निफिकेंट प्राप्त किए, ठीक है. बट सूत शेखर पे तो 5 पहले भी लोगों ने काम किया था. माना कि उनका स्टडी डिज़ाइन टोटली अलग था, माना कि उनकी चीज़ें सब अलग थी, पर उन्होंने काम तो अम्लपित्त पे किया, अपने अपने तरीके से किया, है ना. तो आपको एक अंतर बताना है. उन्होंने ये प्राप्त किया था, इस तरीके से प्राप्त किया था, हमने ये चीज़ पाई है, और अगर हम इस चीज़ को उस तरीके से कर सकते, पर वी हैड सम स्ट्रक्चरल, हमारी इंफ्रास्ट्रक्चरल कुछ लिमिटेशंस थी, मॉनिटरी कुछ लिमिटेशन थी, हम ये वाला एक्सपेरिमेंट नहीं कर पाए. पर ये करने चाहिए हैं फ्यूचर वर्क्स के लिए, हम ये प्रोजेक्शंस देते हैं, हम ये सजेशन देते हैं. तो और आपके काम की पॉलिसी इम्प्लीकेशंस क्या हो सकती हैं? कोई बहुत बड़ा इशू चल रहा है, जैसे एलोन मस्क बहुत समय से लगे हैं स्पेस ट्रैवलिंग, बहुत बड़ा बिजनेस है स्पेस. अब इसरो भी बहुत शुरू करने वाले हैं, आने वाले समय में बूमिंग बिजनेस है, इंडिया के लिए भी बहुत अच्छा है. स्पेस मेडिसिन होती है, आप सोचिए स्पेस मेडिसिन में क्या आयुर्वेद कुछ कर सकता है? स्पेस ट्रैवलिंग में सबसे बड़ा इशू आता है मस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम, मस्कुलर एट्रोफी, आपके बोनी डीजनरेशन, नॉट डीजनरेशन एक्चुअली, ऑस्टियोपोरोसिस,
होना शुरू हो जाता है। उसके अलावा जीआई डिसऑर्डर्स, पेरिस्टेलिसिस, रास्ता कैसे घूमेगा जब आप फ्लोटी कर रहे हैं, न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स होंगी, सर्कैडियन रिदम, नोबेल लॉरेट भी हो चुके हैं रिसेंटली, है ना, आपके बायोलॉजिकल क्लॉक के ऊपर। तो बायोलॉजिकल क्लॉक आपका सोने उठने का पता ही नहीं, सूरज देवता तो निकल ही नहीं रहे हैं, पता नहीं लग रहा है, तो आपकी बीमारियां भी बहुत टाइप की होंगी। आप सोचिए कि रसायन में कोई क्षमता है क्या, एडाप्टोजेनिक मेडिसिन में वो क्षमता है, आपका ऐसा कोई सप्लीमेंट आप दे सकते हैं जिससे एलॉन मस्क आपको 500 करोड़ दे के आपका प्रोडक्ट खरीद ले, ठीक है। तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, हम उस चीज़ को नहीं रिवील करते। मैं इंडियन पेटेंट एक्ट में मैं अपना कोलकाता या दिल्ली में ही मैं उसको पेटेंट लेके उसका राइट ले लूँ और मैं बेच देता, बेचूंगा नहीं, मैं BHU के साथ शेयर कर दूँ कि आप मालिक हैं, आप माई बाप हैं, मुझे कोई मॉनिटरी बेनिफिट नहीं चाहिए, बट यू शुड शेयर इट विद इसरो, इसरो फिर बाद में इसका फ़ायदा उठा सके। और ये जो फार्मूला है दुनिया के साथ, अभी तो 20 साल तक तो शेयर नहीं किया जाएगा क्योंकि वो पेटेंट का वो है। तो ये सारे पॉलिसी इम्प्लीकेशन में क्या कुछ फ़ायदा है आपका, फ्यूचर रिसर्च, फ्यूचर सजेशंस को आपको बताना है। कॉमन प्रॉब्लम्स, द रेफरेंस, ठीक है, आउट ऑफ डेट या ऑब्सोलीट नहीं होने चाहिए। एक कॉन्सेप्ट को बताने के लिए, कोविड अभी का नहीं है, 2019-20 का नहीं है, 1964 वगैरह से शुरू है, वो अभी पॉपुलर हुआ है कोविड। पर मैं अगर साइटेशन करता हूँ, आज 2023 में मैं लिख रहा हूँ, 2020 का पेपर साइट करूँ वो गलत है, वो अपराध है। तो यू शुड साइट रिसेंट पेपर्स, तो जितना रिसेंट रहेगा उतना अच्छा। तो डिस्कशन ओवर स्टेट्स द इम्प्लीकेशन, ओके, डिस्कशन डज नॉट एक्नोलेज, हाँ, लिमिटेशन, ये एक बहुत बड़ा इशू है। आपने खुद ही अपने पेपर की कमियां निकालनी है यहाँ पे, आपने रिव्यूअर को मौका ही नहीं देना है, आप पहले लिख देंगे मेरी स्टडी में ये कमियां हैं, और ये करना है आपको डिस्कशन के सबसे एंड में कि मेरी स्टडी में मैं ये नहीं कर पाया, मुझे तो रेंडमाइज डबल ब्लाइंड ट्रायल करना था पर मैंने काफी कंट्रोल स्टडी कर ली, मैंने ये कर लिया वो कर लिया, पहले क्योंकि आपको पता है मेरी स्टडी में कितना दम है। अब रिव्यूअर ये लिखने ही वाला है तो आप खुद ही लिख दो, तो रिव्यूअर कमेंट कभी भी नेगेटिव नहीं जाएगा, तो आप एक्सेप्ट करें उस चीज़ को हमेशा। तो लिमिटेशंस को आपको ज़रूर सही बताना, इससे आपका पेपर कभी भी वीक नहीं पड़ता है, ये चीज़ हमेशा याद रखेंगे, एडिटर उसको कभी भी कमज़ोर पेपर नहीं मानता। एक्नॉलेजमेंट होना चाहिए, एक्नॉलेजमेंट आपको बताया कि किसको एक्नॉलेज करना चाहिए, आपका कोई भी साथी है, कोई भी टेक्नीशियन है जो ऑथर नहीं बन सकता है, अब उसको करेंगे, अपने इंस्टीट्यूट को जरूर एक्नॉलेज करेंगे, कोई आप प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं तो प्रोजेक्ट का फंडिंग सोर्स उसको जरूर आप एक्नॉलेज करेंगे, फंडिंग का आप डिटेल देंगे, कोई उसका कोई कोड नंबर है, अप्रूवल नंबर है, आप सेंक्शन जो आईडी है उसको आप जरूर मेंशन करेंगे। ऑथर कंट्रीब्यूशन ये एक छोटा सा है, ये वही है जो आपको इनिशियली बताया गया था कि ओरिजिनल पेपर राइटिंग किया किसने, डाटा क्यूरेशन किसने किया, सुपरविजन किसने किया, ये सब आपको पेपर के एंड में मेंशन करना है। उसके बाद ये सब चीज़ें हैं और आपके एक्नॉलेजमेंट, आपके रेफरेंसेस। रेफरेंस इज टू गिव क्रेडिट टू द प्रीवियस वर्कर्स, रीडर्स को भी हेल्प करता है फाइंड आउट करने के लिए कि और क्या जानकारी है आगे जो आपके पेपर से वो प्राप्त नहीं कर पाए। रिसेंट रेफरेंसेस को लेंगे, करेक्ट लिंक्स को आप यूज़ करें। आप अपने पेपर के रेफरेंस में कई बार लिंक दे देते हैं, वो लिंक मान लीजिए आपका पेपर लटका रहा 4 महीना और 4 महीने के दौरान वो वेबसाइट में लिंक ही चला गया, तो रिव्यूअर देखेगा अरे इसने झूठा लिंक दिया है वहाँ पे, तो आप ज़रूर उस चीज़ को रिवाइज करते रहें, वो लिंक एक्टिव होना चाहिए हमेशा से, है ना, तो वो आपका ज़रूर आप देखेंगे। दूसरा एक और बहुत बड़ा इशू रहता है हमारे रेफरेंसेज में, जैसे हम क्लासिकल रेफरेंसेज देते हैं तो इसका मुझे नहीं पता अभी तक क्या इलाज इसका हुआ है क्या नहीं हुआ है, क्योंकि अगर मैं लिखता हूँ गद निग्रह का कोई रेफरेंस मैंने डाल दिया तो गद निग्रह इज़ नॉट एसेसिबल टू द पर्सन सिटिंग एट न्यूयॉर्क, तो वो कैसे उसको क्रॉस वेरीफाई करेगा कि भैया ये बात गद निग्रह में ही थी। तो इंग्लिश में भी जो PDF अवेलेबल है आपकी चरक संहिता और ये सब जो भी है, हर किसी में पेज नंबर भी अलग अलग है, कभी कभी भगवान दास की बुक देखेंगे इंग्लिश वाली उसको साइट करेंगे आप तो उसमें कुछ अलग तरीके से होगा, कोई और इंग्लिश ऑथर हुए उनका अलग रहेगा, ये एक हमेशा इशू रहता है। तो जितना हो सके अगर उसी सब्जेक्ट पे कोई रिसेंट किसी ने कुछ लिखा है उस पेपर को आप साइट कर लेंगे तो थोड़ा सा बच जाएंगे उस चीज़ से, ठीक है, आर्टिकल को साइट करें पर वो आर्टिकल आपका प्रीडेटरी जर्नल का आर्टिकल नहीं होगा, तभी वो आगे चलेगा। रेफरेंस मैनेजमेंट सिस्टम है जो फर्दर लेक्चर्स में उसमें एक्सप्लेन कर दिया जाएगा। रेफरेंस हम अभी तक यूजली मैनुअली ही करते हैं कि खुद ही बार बार उसको एडिट करते गए, चेंज करते गए, ठीक है, पर पेपर आपका रिजेक्ट होगा, नए जर्नल में जाएगा, आपको पूरे रेफरेंसेस, आपको 200 रेफरेंस दोबारा करने पड़ेंगे, ठीक है, तो वो थोड़ा सा इशू रहता है। इसलिए मेंडले सॉफ्टवेयर का आप इस्तेमाल करें, ये आपको बताया जाएगा कि मेंडले का आपको डाउनलोड करवाया जाएगा और कैसे आप रेफरेंसिंग कर सकते हैं कि ओके रिजेक्ट हुआ तुरंत 2 क्लिक के बाद है और आपका पूरा का पूरा रेफरेंस सिस्टम पूरा चेंज हो जाएगा नेक्स्ट जर्नल के अकॉर्डिंग। एंड नोट इज़ ए
पेड सर्विस, तो इसलिए मैं मेंडले को प्रेफर कर रहा हूँ. रेफरेंस मैनेजर है, साइटेशन, तो देर आर एन नंबर ऑफ सॉफ्टवेयर जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं. मेंडले इज पॉपुलर, आई एम यूजिंग. तो ये है आपका साइटेशन स्टाइल्स, बहुत टाइप के रहते हैं. AMA स्टाइल है, APA स्टाइलिंग है, तो ये आपकी अलग अलग स्टाइलिंग है. तो विद दीज वर्ड्स आई एंड माई प्रेजेंटेशन हेयर. आई होप आपको कुछ पता लगा हो इसमें कन्वे कर पाया. कुछ पूछना है किसी को, यू आर वेलकम. यू आर नॉट ऑडिबल. ये दे दो अगर किसी को देना. कुछ पूछना है और ना आपके, देखिए ये वन वे ट्रैफिक ना हो, मेरे आने का मकसद पूरा नहीं होगा. इसलिए अगर आपको कुछ ऐसा लगता है कि मैं यहाँ पे पूछ नहीं पाऊँगा या नहीं पाऊँगी, आप उनको नोट डाउन कर लें. जो चौथा और पांचवा दिन होगा ना, आप बैठ के ज़रूर पूछिएगा सवाल. हाँ जी सर, मुझे ना एक चीज़ पूछनी थी. जैसे आर्टिकल मैंने बनाया, जो कीवर्ड्स आपने बताया कि जो हमारा टाइटल होता है उससे रिलेटेड कीवर्ड्स नहीं होने चाहिए. जो टाइटल में हमने वर्ड यूज़ किए हैं वो वर्ड हमारे कीवर्ड में नहीं होने चाहिए. ऐसा नियम नहीं है कि उसके एक दो शब्दों का आप यूज़ नहीं करेंगे. देखिए आपके जो कीवर्ड्स रहते हैं ना, मैक्सिमम कहा जाता है कि 5 से 6 कीवर्ड का इस्तेमाल करें. ठीक, 1, 2, 3 तक चलेगा. 50% से ज़्यादा आप वही कीवर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं वो तो गलत हो जाएगा, है ना. देखो बहुत सारे नए कीवर्ड तो आप इजाद नहीं कर लेंगे, क्योंकि पहला तो आपको ये बताया गया था, पूरे पेपर का आपका सार तो एब्स्ट्रैक्ट है. ठीक है, तो वो तो है. कौन से करने ना, जैसे मान लो मेरा टाइटल है, जैसे मैं आपको उसका एग्जांपल देता हूँ. आई एम वर्किंग ऑन अल्जाइमर्स. ठीक, मैं दे देता हूँ. ओके, मैं थोड़ी बहुत, इट्स अ न्यूरोडिजनरेटिव डिसऑर्डर, राइट. न्यूरोडिजनरेटिव, तो कोई भी पर्सन है जो न्यूरोडिजनरेशन में उसका प्रोजेक्ट है, वो जो काम कर रहा है, तो अल्जाइमर हो सकता है उसने गूगल पे नहीं डाला, पर न्यूरोडिजनरेशन डालेगा ना तो आपका पेपर आ जाएगा अल्जाइमर, उसका काम हो गया. वैसा तो सिमिलर कुछ भी ऐसा, जैसे ऑटिस्टिक डिसऑर्डर्स एंड ऑटिज्म, मैंने उसका उदाहरण डाला था. तो कुछ कुछ मिलता जुलता आप वर्ड डाल लेंगे ना, तो आप ज़्यादा ब्रॉड कर देंगे सर्च स्ट्रिंग को. ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा शब्दों का इस्तेमाल करें. सर जनरली ना, मतलब कई आर्टिकल देखते हैं तो उसमें ना आयुर्वेदा को भी कीवर्ड में डाल देते हैं. डायबिटीज अगर मेरा है आर्टिकल वातरक्ता पे है, तो वातरक्त और गाउट है सर, उनको भी कीवर्ड में डाल रखा है. समझ में ही नहीं आता कि कीवर्ड में डालना क्या है सर. मतलब फिर उसने क्या डाल लिया ना सर, कि आपने बोला कि वातरक को नहीं डालना, जो ड्रग ली है उसको नहीं डालना, आयुर्वेदा भी पर्टिकुलर यूज होता है उसमें बहुत सारा, तो वो भी नहीं डालना. तो सर मतलब समझ नहीं आया कि डालना क्या है. नहीं डालो, कीवर्ड में मत डालो. आपने एब्स्ट्रैक्ट में दिया होगा ना, इसे आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट, आयुर्वेदिक इंटरवेंशन आपने एब्स्ट्रैक्ट में दे दिया ना, वहां पे आप नहीं देंगे उसको. देखिए आपकी अगर क्लिनिकल ट्रायल हुआ है उदाहरण के तौर पर, उसमें बहुत सारी चीजें आपने करी है, आपकी ड्रग्स से रिलेटेड है. मान लीजिए आप क्या करिए, हर्बल मेडिसिन डाल दो, आपने ग्लोब पर रिसर्च कराया तो आप डाल दो, क्योंकि हर्बल मेडिसिन के साथ आपने कीवर्ड डायबिटीज का डाला है ना, है ना. तो आपने एब्स्ट्रैक्ट में लिखा था नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज, है ना, ऐसा करके आपने कर दिया, तो आप सिर्फ डायबिटीज लिख दो वहां पे. सर मेरा टॉपिक है क्लिनिकल इवैल्यूएशन ऑफ सिंगशादि क्वार इन वातरक, तो अब इसमें से मैं क्या डालूं सर, आप बताइए. आप बताओ ना. आप बताइए, मैं तो कीवर्ड बना लेता हूँ उसका. आप ड्राफ्ट मुझे दिखाएंगे जो मैंने डाले थे सर, फिर आपने वो गलत बता दिए सारे. सी मेरी बात सुनिए, देखिए आर्टिकल के सिर्फ टाइटल को देख के मैं कीवर्ड्स को डिसाइड कर लूंगा वो गलत रहेगा. हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, कुछ और हाँ सर, हमने कॉमन सेंस को यूज करना है कि हमें पेपर को
नहीं नहीं नहीं, जैसे मान लीजिए आप प्रकृति पे काम कर रहे हैं, आप उसमें दे दीजिए पर्सनलाइज मेडिसिन कुछ ऐसा। कीवर्ड, सी कीवर्ड इज़ नॉट फॉर द राइटिंग ऑथर, आपके लिए नहीं होता। कीवर्ड इज़ नॉट फॉर एडिटर, कीवर्ड इज़ नॉट फॉर रिव्यूअर, इट इज़ ओनली फॉर द रीडर्स टू सर्च। आप अपनी सर्च को, आर्टिकल को ज़्यादा से ज़्यादा साइट हो सके, सर्च इंजन पर ब्रॉड हो सके, ये उसका पर्पज़ है। ठीक है, तो इसलिए आप सुंदर पैसा दे रहा होता है उसके लिए हम लिखते हैं और उसको साइट करते हैं हम लोग। कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए, पूछा जाता है कि देयर इज ए कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, तो वो नहीं होता है क्योंकि आप यूनिवर्सिटी को साइट कर रहे हैं, आप यूनिवर्सिटी का नाम दे रहे हैं, आप अपने अपने अथॉरशिप के साथ यूनिवर्सिटी को दे रहे हैं, डिपार्टमेंट का नाम है, यूनिवर्सिटी का नाम है, तो उसमें कहीं प्रॉब्लम नहीं होती। तो कागर फंडिंग एजेंसी को, आप अभी काम कर रहे हो यहाँ पे, आपकी फंडिंग एजेंसी यूनिवर्सिटी है, हमारे बच्चे जो काम कर रहे हैं उनकी चार फंडिंग एजेंसी है, अलग अलग काम के लिए चार फंडिंग है, कुछ डाबर कर रही है, कुछ मुल्तानी कर रही है, कुछ एमिल कर रहा है, तो हमारा वहाँ बदल जाता है। अगर हम पर्टिकुलर वर्क के लिए जाते हैं तो हम फंडिंग एजेंसी लिखते हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से जब प्रोजेक्ट चलते हैं तो फंडिंग एजेंसी बदल जाती है, तो वो अभी अपने पास है नहीं कोई भी। अगले साल का टारगेट है ये सब जो बैठे हैं सबको, इन सबको एक एक प्रोजेक्ट लेना है। अगर प्रोजेक्ट नहीं लेके आएंगे तो हम लिखेंगे ना कि प्रोजेक्ट नहीं है इनके पास। अच्छा बच्चे, ये जो फंडिंग एजेंसी का आप कह रहे थे, फंडिंग एजेंसी का मतलब सिर्फ यही नहीं है कि आपने पैसा लिया, पैसा उठाया, आप सोचेंगे कि मैंने खुद अपने खर्चे से कुछ बनाया और यहाँ पे किया, मैं एक्नॉलेज नहीं करूँगा या नहीं करूँगा, नहीं, आपने फैसिलिटीज़ का इस्तेमाल करा है, आपने स्पेस का इस्तेमाल करा है इस इंस्टीट्यूट के, तो यूनिवर्सिटी को आपको एक्नॉलेज ज़रूर करना है वहाँ पे, ध्यान रखें। और कोई क्वेरी है किसी की? Thank you so much, sir, for your valuable insights, and thank you for enriching our understanding of the subject. Now I request Dean Research, Professor P.P. Vyas, sir, for a vote of thanks. डॉक्टर रोहित शर्मा जी ने बहुत ही अप्लाइड एस्पेक्ट में और सारगर्भित तरीके से साइंटिफिक पेपर के क्या क्या सेगमेंट्स हैं, क्या क्या सब टाइटल्स हैं, किस तरीके की लैंग्वेज होनी चाहिए, किन किन चूकों से, गलतियों से बचना चाहिए, क्या क्या चीज़ रिपीट नहीं होनी चाहिए, एक बहुत अच्छा फ्रेमवर्क, साइंटिफिक फ्रेमवर्क जो है वो हमें बताया। और अब मेरे ख्याल से बहुत कुछ साइंटिफिक पेपर को बनाने के लिए एक सुगम रास्ता हमें सूझ रहा है। डाटाज के साथ में किस प्रकार से ईमानदारी होनी चाहिए, किस प्रकार रिजल्ट्स लिखे जाने चाहिए, किस प्रकार से डिस्कशंस लिखे जाने चाहिए, कैसी हमारे जो नॉलेज शेयरिंग का और अपने साइंटिफिक जो लॉजिक्स हैं उनका किस प्रकार से हमें लैंग्वेज में एक्सप्लेनेशन करना चाहिए, एक ये बहुत ही सरल तरीके से आपने बताया। और मैं समझता हूँ कि ये सत्र हमारी प्रैक्टिकल आवश्यकताओं की पूर्ति करने में 100% सफल रहा है। इसके लिए मैं डॉक्टर रोहित शर्मा जी का बहुत बहुत आभार प्रदर्शित करता हूं विश्वविद्यालय और सभी फैकल्टी मेंबर्स की ओर से। बहुत बहुत धन्यवाद सर, नमस्कार। आज का कार्यक्रम यहीं समाप्त होता है, आज अंतिम सत्र था। आशा है हमारे बीच में माननीय कुलपति महोदय प्रेरणा स्वरूप हमारे बीच में बैठे रहते हैं,
इससे हम सभी ऊर्जा प्राप्त करते रहते हैं और निरंतरता भी बनी रहती है। तो इस कार्य इस अब इसके बाद में बाहर जस्ट गेट के बाद जैसे सुबह आप लोगों को जो है ऊर्जा के स्वरूप जो है चाय पान प्राप्त हुआ था, ऐसे ही अभी भी आपके लिए चाय पान उपलब्ध है बाहर, नाश्ता भी तो जो है बिस्किट्स कुछ उपलब्ध हैं आपके लिए, तो आप लेकर के थोड़ी जो आपने इस समय ऊर्जा ग्रहण करके और तत्पश्चात आज का कार्यक्रम समाप्त है। कल सुबह वापस हम 10:15 बजे कल हमारा पहला लेक्चर होगा। हमारे बीच में आदरणीय प्रोफेसर श्री राम जी सावरकर सर मौजूद हैं, तो कल उनका एक और लेक्चर हमारे बीच में सुबह 10:15 रहेगा। आप शार्प 10:15 बजे इस हॉल में उपस्थित होंगे। कृपया सभी विभागाध्यक्षों से निवेदन है कि अपने सभी पीजी स्कॉलर्स को और पीएचडी स्कॉलर्स को सबको निर्देशित करें कि वो ठीक 10 बजे यहाँ इस स्थान को ग्रहण करें। 10:15 बजे ठीक लेक्चर प्रारंभ हो जाएगा। जी सर।